أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. آج ماہ مبارک رمضان کی 27 تاریخ ہے اور انشاءاللہ تلاوت کا آغاز ہم 27 جز کے آغاز سے کریں گے, لیکن آج ہم تلاوت مختصر سی کریں گے انشاءاللہ تاکہ ترجمے اور وضاحت کو زیادہ وقت دیا جا سکے. خط عثمان طہٰ کے مطابق 27 پارے کی جو اس کا جو آغاز ہے وہ سورہ داریات کی آیت نمبر 31 سے, تو یہاں سے انشاءاللہ ہم تلاوت کا آغاز کرتے ہیں. صلوات پڑھیے محمد والے پر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال فما خطبكم ايها المرسلون قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع
ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم. سورة طور في آية نمبر 17 تک ہم نے تلاوت کی ہے, انشاءاللہ بقیہ تلاوت آپ خود مکمل فرمائیں گے. ترجمے کا آغاز ہم سورة الفتح کے آغاز سے کر رہے ہیں جہاں ہم نے کل چھوڑا تھا. سورہ محمد ہم نے مکمل کی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سورہ فتح سے آغاز کرتے ہیں. بنام خدا رحمان رحیم. اے رسول, ہم نے آپ کو فتح عطا فرمائی ہے, ایک نمایاں واضح فتح. اس سورہ مبارکہ کے نزول کا پس منظر مختصراً آپ سمجھ لیں. 6 ہجری میں رسول اللہ نے ایک خواب دیکھا کہ جس میں خانہ کعبہ کی طواف کر رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ. اللہ کے نبی نے صحابہ کو سفر کا اعلان کیا کہ ہم حرم جائیں گے, مکہ جائیں گے. تقریباً 1400 سے 1500 کی تعداد میں صحابہ کرام کے ساتھ مکہ کے سفر کا آغاز ہوتا ہے. قریش مکہ کو پتہ چلا تو وہ منصوبے بنانے لگے کہ اگر مسلمان مکہ میں گھس گئے تو ہماری ہیبت اور ہمارا زور ٹوٹ جائے گا. جب یہ رسول اللہ کا قافلہ مکہ کے پاس پہنچا, حدیبیہ کے مقام پر, تو وہاں مکہ والوں نے ان کو روک دیا, آپ مکہ میں داخل نہیں ہو سکتے. رسول اللہ نے حضرت عثمان کو سفیر بنا کر مذاکرات کے لیے بھیجا, کیونکہ ان کا تعلق بنو امیہ سے تھا اور مکہ میں زیادہ اثر رسوخ بنو امیہ کا تھا, ابو سفیان بنو امیہ سے ہے, تاکہ بالآخر یہ ان سے جا کر بات کر سکے. حضرت عثمان کو انہوں نے پکڑ لیا اور افواہ یہ اڑ گئی کہ عثمان قتل کر دیے گئے. اب چونکہ رسول اللہ نے سفیر بنا کے بھیجا تھا, اللہ کے نبی نے اپنے ساتھیوں سے بیعت مانگی. اس بیعت کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے قرآن کے الفاظ کے مطابق. اللہ نے اپنی خوشنودی اور رضا کا اعلان کیا ان کے لیے جنہوں نے یہ بیعت کی تھی رسول اللہ کے ہاتھ پر. اب جب کفار نے مسلمانوں کا یہ جذبہ دیکھا تو گھبرا گئے اور مذاکرات کی پیشکش کی. مذاکرات ہوتے رہے, پہلے ان کا موقف زیادہ سخت رہتا تھا, لیکن جو بھی مذاکروں کے لیے آتا تھا وہ صحابہ کا جذبہ دیکھ کر ان کے یعنی ڈر آہستہ آہستہ دلوں میں پیدا ہوتا رہا, اور بالآخر آخری جو مذاکرہ کرنے کے لیے آیا سہیل ابن عمر, تو اس نے بہرحال جو شرائط پیش کی, اگرچہ وہ شرائط بہت سخت تھی اور صحابہ کرام کے لیے انہیں قبول کرنا بہت ہی سخت ہو رہا تھا, لیکن بالآخر انہوں نے قبول کر لی. اور اس کے بعد یہ صلح حدیبیہ انجام پائی. واپسی کا سفر شروع ہوا, چونکہ اس میں یہ طے پایا تھا کہ اس سال واپس چلے جائیں گے اور اگلے سال عمرے کے لیے آئیں گے. تو جب یہ قافلہ واپس چلا تو بہت
दिल बोझल थे कि हमारे साथ बड़ी ज्यादती हो गई और हमने ना उम्रा किया, इतनी सख्त शरायत भी मान ली। तो ये इसी बोझल दिलों के साथ लोग वापस जा रहे थे कि रास्ते में, इसी सफर में सूरह मुबारका फतह नाजिल हुई, जिसका आगाज ही अल्लाह ने इस जुमले से किया कि हमने आपको फतह अता फरमा दी है। और वो फतह भी ऐसी है कि जो ढकी छुपी नहीं होगी, बिल्कुल नुमाया और रोशन होगी। तो बाज लोग कहते हैं कि ये इस फतह से मुराद फतह मक्का है, और बाज कहते हैं कि ये फतह यानी हुदैबिया ही फतह थी, वहीं पर ही फतह मिल गई थी। बहरहाल इसमें अल्लाह ताला ने बहुत सारी फतुहात और माल गनीमत का वादा किया। अब रसूलुल्लाह क्योंकि मक्का वाली साइड से दुश्मन से मुतमईन हो गए थे कि हमला नहीं होगा, तो दूसरी तरफ मुतवज्जे हुए और चंद ही महीनों में सदक और खैबर और दीगर यहूदी जो बस्तियां थी फतह हो गई और इस्लाम की ताकत उभर कर सामने आ गई। और जो खुशखबरियां अल्लाह ने इसमें सूरह मुबारका में दी थी वो सारी की सारी पूरी कर दी, और वो ख्वाब भी जो रसूलुल्लाह ने देखा था वो ख्वाब भी अमली हुआ अगरचे आने वाले साल में। तो ये इसका पस मंजर है। ए रसूल, हमने आपको फतह दी है, एक नुमाया फतह, दो, ताकि अल्लाह आपकी अगली और पिछली खामियों को दूर फरमाए। इन्होंने तर्जुमा ये किया है, लियग़फिर लकल्लाहु मा तकद्दम मिन ذنبك وما تأخر। ذنب का आम तौर पर माना गुनाह किया जाता है, ताकि वो आपके अगले पिछले गुनाह को माफ फरमा दे। यहां पर मग़फ़िरत का माना और ذنب का माना जरा समझ लो। मग़फ़िरत का हम आम तौर पर माना करते हैं अल्लाह बख्श दे और अल्लाह माफ फरमाए। मग़फ़िरत का माना असल में है कमी बेशी को दूर कर देना। अगर कोई हड्डी टूट जाए इंसान के बदन की, उस हड्डी को दोबारा जोड़कर अपनी पोजीशन पर ले आना। अगर इंसान के बदन पे कोई जख्म लग जाए, गोश्त फट जाए, तो गोश्त दोबारा उगाकर जख्म को नॉर्मल कर देना, सही कर देना। इस अमल को मग़फ़िरत कहते हैं। और दंब समझ ले, दंब का लफ्ज असल में निकला है दनब से। दनब कहते हैं जानवर की दुम को। क्यों जानवर की दुम को कहते हैं? इसलिए कि वो जानवर के पीछे पीछे आती है। इसी पीछे पीछे आने की मुनासिबत से हर वो काम कि जिसके असरात इंसान का पीछा करते हैं उसको दंब कहा जाता है। तवज्जो फरमा रहे, हर वो काम, क्योंकि इंसान जो काम करता है उसके कुछ असरात होते हैं जो उसके पीछे पीछे आते हैं, उनको दंब कहा जाता है। तो ज्यादातर इसमें दोनों शामिल है, अच्छे असरात भी बुरे असरात भी, लेकिन इस लफ्ज का ज्यादातर इस्तेमाल गुनाह और उसके नाखुशगवार असरात के बारे में होता है। हमें मालूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनाह नहीं करते, हमें मालूम है, मासूम है। तो फिर हम अरबी लुगत में इस लफ्ज के इस्तेमाल को देखते हुए, ऐसा नहीं कि अरबी लुगत से हट के कोई हमें चीज लेकर आनी है, नहीं, अरबी लुगत में ही इस लफ्ज के इस्तेमालात को जब हम देखेंगे, हम देखते हैं कि अगरचे ये ज्यादातर गुनाह में इस्तेमाल होता है, लेकिन इसका असल माना असरात है। तो रसूलुल्लाह ने भी जो इकदामात उठाए थे इस्लाम की सरबलंदी के लिए, उनकी वजह से बहुत सारी दुश्मनियां, बहुत सारी साजिशें होना शुरू हो गई थी अल्लाह के नबी के खिलाफ। बाज दफा इंसान गलत काम करता है, उसके आसार कुछ नाखुशगवार होते हैं। बाज दफा इंसान हक का काम करता है, लेकिन हक के दुश्मन उसके खिलाफ हो जाते हैं, साजिशें करते हैं,
करने लगते आसार नाखुशगवार हो जाते, जैसे रसूलुल्लाह के साथ दुश्मनी, रसूलुल्लाह के ख़ानदान के साथ दुश्मनी, जो बाद में भी लोगों ने रसूलुल्लाह के ख़ानदान पर जुल्म किए, तवज्जो फरमा रहे। तो ये जो असरात थे, अब आप गौर करें, अल्लाह ताला फरमा रहा है ये हमने फतह अता किए, तो फतह अता करने से, रसूलुल्लाह के गुनाह माफ़ करने से क्या मुराद है? ठीक है ना, गुनाह तो मसलन अगर फ़र्ज करें कोई गुनाह हो तो वो तो इस्तिग़फ़ार से माफ़ होगा, लेकिन अल्लाह कह रहा है फतह भी मैंने दी है, माफ़ भी मैं कर रहा हूँ। तवज्जो फरमाए, अगर इस आयत में तदब्बुर किया जाए और इस फतह के बाद होने वाले असरात देखे जाएं तो बात बड़ी वाज़ह तौर पर समझ में आ जाती है कि अल्लाह ने ये जो फतह अता की है ये इसके असरात क्या होंगे, नताइज क्या होंगे? वो जो आपके खिलाफ साजिशें होती हैं, लश्कर कशियां, दुश्मनों की ताकत ज्यादा है, अल्लाह सबको नीस्त व नाबूद कर देगा। आपकी ताकत इतनी बढ़ जाएगी कि जो पहले आपसे लड़ने का सोचा करते थे अब आपसे लड़ने का जुरत नहीं होगी, जंग पर आए आपके, यानी ये फतह आपको ताकत बख्श देगी और आपके दुश्मनों को नाकाम बना देगी। उन वो जो साजिशें कर रहे हैं वो अमली नहीं कर पाएंगे, यानी वो नाखुशगवार असरात खत्म हो जाएंगे। तो ये ज़म्ब का माना आपकी खिदमत में बयान किया कि ये किसी भी काम के असरात जो उस पर मुरतब होते हैं और उस काम के अंजाम देने वाले का पीछा करते हैं, वो खुशगवार भी हो सकते हैं, वो नाखुशगवार भी हो सकते हैं। रसूलुल्लाह की इस्लाम की तहरीक के बारे में इकदामात बहुत सारे नाखुशगवार असरात रखते थे, दुश्मनियाँ पैदा हो गई, फलान हो गया, फलान हो गया। इस फतह के अता करने के ज़रिए अल्लाह ताला ने रसूल पाक को ये खुशखबरी सुनाई कि वो जो आपके खिलाफ साजिशें हो रही हैं अल्लाह ताला आपको इतनी ताकत दे देगा कि दुश्मनों की जुरत ख़त्म हो जाएगी और वो हिम्मत नहीं कर पाएंगे वो काम करने की कि जो काम आपको नुकसान पहुँचाए। और बाज़ ने इसका तर्जुमा इस तरह से किया, मुराद ये ली कि इस तहरीक के दौरान आपकी तहरीक से, आपके बाज़ असहाब से जो ख़ताएँ और गलतियाँ हुई हैं अल्लाह वो माफ़ कर देगा। क्यों? खिताब रसूलुल्लाह से क्यों किया? इसलिए कि खिताब लीडर से ही होता है, चूँकि जो चीज़ें भी उसके मातहत करते हैं उसका ज़िम्मेदार लीडर को समझा जाता है, इस वजह से ये खिताब हुआ। तो इंशाल्लाह ये माना वाज़े है, लिहाजा जो यह तर्जुमा किया गया है ताकि अल्लाह आपकी, ब्रैकेट्स में इन्होंने लिखा है, आपकी तहरीक की अगली और पिछली खामियों को दूर फरमा दे और आप पर अपनी नेमत पूरी करे और आपको सीधे रास्ते की रहनुमाई फरमा दे। क्या पहले सीधे रास्ते पे नहीं थे? लेकिन सीधा रास्ता और आगे आगे बढ़ता है जब तक कि मंजिल मकसूद तक ना पहुंच जाए, यानी और ज़्यादा आपको दीन की तरक्की की तरफ रहनुमाई मिल जाएगी, रास्ता खुल जाएगा इस फतह की वजह से। 3, और अल्लाह आपको ऐसी नुसरत इनायत फरमाए जो बड़ी गालिब आने वाली है, यानी इस फतह के ज़रिए लोग समझ रहे हैं कि ये बड़ा गलत शरायत पर तय हो गई है सुलह, लेकिन अल्लाह ने इसके ज़रिए आपकी बड़ी इज्जत वाली नुसरत आपको अल्लाह ने अता फरमानी। और ये सब बातें चंद ही महीनों में वाज़े हो गई। जैसे ये सूरत नाजिल हुई थी रसूलुल्लाह ने सहाबा कराम को इकट्ठा करके सबको ये सूरत सुनाई और फरमाया कि ये अल्लाह की तरफ तुम्हें, तुम्हारे लिए खुशखबरी आ गई है। उसको सुनकर मोमिनीन के दिल वो खुश हो गए और वो जो तकलीफ में थे वो तकलीफ दूर हो गई। 4, वही अल्लाह है जिसने मोमिनों के दिलों पर सुकून नाजिल किया ताकि उनके ईमान के साथ मजीद ईमान का इजाफा करे। जिस दिल में ईमान हो उस शख्स के सामने जब कोई बड़ी मुसीबत आती है तो अल्लाह का मोमिन के साथ ये वादा कि अगर मोमिन पर थोड़ी बेसकूनी और इज़्तिराब की हालत तारी हो तो अल्लाह उसकी मदद करता है, उसके उस कल्बी ईमान में अपनी तरफ से एक सुकून नाजिल फरमाता है कि जिससे उसका ईमान और ज़्यादा बढ़ जाता है और वो डटा रहता है। ये अल्लाह ने किया मोमिनीन के साथ जब उन्होंने रसूल पाक की इताअत का फैसला कर लिया और बैत कर ली। अल्लाह ने उनके दिलों में जो इज़्तिराब पैदा हुआ था अपनी तरफ से, जिसे कुरान ने कहा है सकीना,
والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. سکینا یعنی سکون. چند جگہوں پر سورہ توبہ میں بھی گزرا تھا, یہاں پر بھی ہے کہ اللہ نے اپنا سکینہ سکون نازل کیا مومنین کے دلوں میں. یہ کس دل پہ نازل ہوتا ہے؟ جہاں ایمان موجود ہو. یعنی مثلا جہاز کہاں پہ لینڈ ہوتا ہے؟ جہاں رن وے موجود ہو وہاں پہ جہاز لینڈ کر سکتا ہے, ورنہ لینڈ نہیں کرے گا. مثال دے رہا سادی سے, اللہ مومنوں کو مشکلات میں ہیلپ کرتا ہے, ان کے دلوں کو پرسکون بنا کر. وہی اللہ ہے جس نے مومنوں کے دلوں کو پرسکون نازل کیا تاکہ ان کے ایمان کے ساتھ مزید ایمان کا اضافہ کرے. اور آسمانوں اور زمین کے لشکر سب اللہ ہی کے, وہ اس طرح بھی مدد کرتا ہے. اور اللہ خوب جاننے والا حکمت والا ہے. 5, تاکہ اللہ مومنین اور مومنات کو ایسی جنتوں میں داخل کرے جن کے نیچے نہریں جاری ہیں اور جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے, اور تاکہ ان کے گناہوں کو ان سے دور کر دے. اور اللہ کے نزدیک یہ بڑی کامیابی ہے. جب ان کے دلوں میں سکون ہوگا, ڈٹ کے میدان میں جمیں گے, رسول اللہ کا ساتھ دیں گے, ان کے گناہوں کا کفارہ, ان کی غلطیوں کی معافی کا سبب بنے گا. عمل, دین کی سربلندی کے لیے کوشش انسان کے گناہوں کے کفارے کا سبب اللہ کے ہاں بن جاتی. یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے کیا تاکہ یہ ہو. اور دوسری طرف منافقین اور مشرکین کے ساتھ اللہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ اسی فتح کے ذریعے سے. 6, اور تاکہ منافق مردوں اور منافق عورتوں کو اور مشرک مردوں اور مشرکہ عورتوں کو جو اللہ کے بارے میں بدگمانی کرتے ہیں عذاب میں مبتلا کرے. مشرک تو اللہ کے بارے میں بدگمان ہے, واضح ہے, لیکن ان کو تو امیدیں اپنے بتوں سے, شریکوں سے ہیں. منافق کیوں بدگمان ہے؟ منافق اللہ کے بارے میں بدگمانی کیا کرتے ہیں؟ وہ یہ کرتے ہیں کہ اللہ ان کی مدد نہیں کرے گا. اوپر سے مسلمان بنے ہوئے, دونوں ایک ہی لشکر میں کھڑے ہوئے, مشرک بھی اور منافق بھی. حقیقت میں ظاہری طور پر منافق رسول اللہ کے بنائے ہوئے معاشرے میں ہیں منافقین, لیکن حقیقت میں مشرکین کی طرف. لہذا اللہ نے ان دونوں کا ذکر اکٹھے کیا تاکہ اللہ ان کو عذاب میں ڈالے. منافقین کو عذاب کیا ہوگا؟ اسلام کی فتح سے. انہیں بھی عذاب ہوگا, منافقوں کو بھی, انہیں بھی عذاب ہوگا, مشرکین کو. اللہ کے بارے میں بدگمانی کرتے ہیں اللہ تاکہ انہیں عذاب میں مبتلا کرے. یہ لوگ خود گردش بد کا شکار ہوئے. مسلمانوں کو تو اللہ فتح دے گا, ان پر گردش ایام آئے گی, اور ان پر اللہ نے غضب کیا اور ان پر لعنت کی, اور ان کے لیے جہنم آمادہ کر رکھی ہے جو بہت برا انجام ہے. 7, اور آسمانوں اور زمین کے لشکر اللہ ہی کے ہیں, اور اللہ بڑا غالب آنے والا حکمت والا ہے. لشکر صرف یہ نہیں ہوتے کہ فوجی کھڑے ہو, وہ فرشتے بھیجتا ہے, وہ ہوائیں بھیج سکتا ہے, وہ دلوں میں سکون نازل کر سکتا ہے. ہم نہیں جانتے, وہ خود بہتر جانتا ہے کہ کیا چیز اس کا لشکر ہے. ہر چیز کائنات کی اس کے حکم کی پابند ہے, وہ جسے چاہے اپنا لشکر بنا دے. وہ ہواؤں کو بنا کر غزوہ احزاب میں فتح دلوا دے, وہ سمندروں کو, پانی کو قوم نوح پر چڑھا کر غرق کر دے, وہ بجلیاں گرا دے, ہوائیں چلا دے عاد و ثمود پر. ہر چیز اس کا لشکر ہے. اور آسمانوں اور زمین کے لشکر اللہ ہی کے ہیں, اور اللہ بڑا غالب آنے والا حکمت والا ہے. 8, اے رسول, ہم نے آپ کو یقیناً گواہی دینے والا, شاہدن, گواہی دینے والا اور خوشخبری دینے والا, خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہے. یہ آیات گزر چکی, جو مطالب گزر چکے ہیں انشاءاللہ ہم ان کی طرف زیادہ یعنی کوشش کریں گے آگے بڑھیں, زیادہ ٹائم نہیں لگائیں گے. 9, کس لیے رسول بنا کے بھیجا ہے؟ اب مسلمانوں سے خطاب ہے, تاکہ تم, یعنی اے مسلمانوں, اے مومنوں, تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. اور اس ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ اس کی مدد کرو, اس کی تعظیم کرو, اور صبح و شام اس کی, یعنی اللہ کی تسبیح کرو.
मदद करने से मुराद रसूल की मदद करना है, और तो वक्किरू रसूल का एहतराम करना, तो सब में हो तस्बीह क्योंकि अल्लाह के लिए होती है, मखसूस है अल्लाह के लिए, रसूलुल्लाह की तस्बीह नहीं होती, अल्लाह की तस्बीह होती है। तो लिहाजा तस्बीह के बारे में हम कह रहे हैं कि ये सुबह शाम उसकी यानी अल्लाह की तस्बीह करो। दस, बेशक जो लोग आपकी बैअत कर रहे हैं, अब ये वो एक दरख्त था वहां पर हुदैबिया में जिसके नीचे रसूलुल्लाह बैठ गए थे, और एक एक करके सहाबा आते थे और रसूलुल्लाह से बैत करते थे कि हम जान कुर्बान कर देंगे, लेकिन जब तक मक्का वालों से या हजरत उस्मान की जान का बदला नहीं ले लेते, अगर वो कत्ल हो गए, चूंकि अफवाह ये उड़ी थी, तब तक हम यहाँ से वापस नहीं जाएंगे। इस मोमिनीन के मजबूत जज्बे ने कुफार को मजबूर किया बिलाखिर कि वो मुज़ाकरात की मेज़ पर आ जाए, वरना अगर यहाँ पर भी ये इतनी ताकत ना दिखाते, अज़्म मुसम्मम ना दिखाते, तो शायद उस तरह से ना हो सकता। बेशक जो लोग आपकी बैत कर रहे हैं वो यकीनन अल्लाह की बैत कर रहे हैं, अब ये अल्लाह की तरफ से बड़ा बड़ा ऐलान, अल्लाह का हाथ उनके हाथ पर है। अब अल्लाह का हाथ, या तो हम कहेंगे वही रसूलुल्लाह का हाथ अल्लाह का हाथ है, और या जैसे हम मुहावरे में कहते हैं कि इस मामले में इसका हाथ है, ठीक है, क्या मतलब, यानी इसकी ताइद है, इसके कहने पर ये हुआ है, ताइद के मानों में भी आता है ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि फलान कबीले पर फलान सरदार का हाथ है, क्या मतलब, यानी उसकी ताइद है, वो उनकी चीज़ों की ताइद करता है, हेल्प करता है। अल्लाह का हाथ उनके हाथ के ऊपर है, तो जिसने अहद शिकनी कर दी, यानी ये बैत तो कर रहे हो बहुत अच्छा है लेकिन इसे तोड़ना नहीं, अगर तोड़ दिया तो जिसने अहद शिकनी की वो अपने साथ ही अहद शिकनी करेगा, नुकसान उसी को होगा, और जो इस अहद को पूरा करे जो उसने अल्लाह के साथ किया है, तो अल्लाह अनकरीब उसे अजर अजीम देगा। ये बड़ा अहम मसला है कि इंसान हो सकता है बड़े बड़े नेक काम करे, उस वक्त उसकी तारीफ भी की जाए, लेकिन अगर बाद में वो उस अहद को तोड़ देता है, बड़ी खयानत कर देता है, तो फिर ऐसा नहीं है कि अब हर खयानत माफ़ हो गई है, जिसे कहते हैं अगले पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं, ये अगले पिछले गुनाह जो है ना, ये इस तरह माफ़ नहीं होते कि बाद में बंदा जो भी गलत काम करे, अब जनाब उसको गारंटी मिल गई है तेरा माफ़ है, अब आज़ाद है, जुर्म करता फिर, ये इंतहाई गलत तस्वुर है, खिलाफ कुरान तस्वुर है। कितनी अल्लाह कह रहा है मेरा हाथ उनके हाथों पे था, मुझसे बैत, अल्लाह से बैत हो रही है, लेकिन साथ ही कह रहा है कि अगर तोड़ दिया तो फिर अपना ही नुकसान करो, ना कि अब हमेशा के लिए तुम्हारी ताइद हो गई, अगर तुम बाद में ऐत शिकनी भी करो, रसूलुल्लाह की नाफरमानी भी करो। 11, सहरा नशीन जो पीछे रह गए आराब, सूरह तौबा में जिक्र गुजर चुका, बुरे भी जो बहुत बुरे थे अच्छे भी थे, देहाती मिजाज के लोग, सख्त मिजाज, हट धर्म, बदतमीजियां करने वाले, अब इनमें जो मुनाफिक भी थे जो ऊपर से इस्लाम ले आए थे, ये पीछे रह गए थे, और ये कह अल्लाह ताला रसूल पाक वापस जा रहे हैं, तो वापसी पर ये जो मुनाफिक टाइप के लोग थे कैसी बातें करेंगे और रसूलुल्लाह उन्हें क्या जवाब देंगे, अल्लाह ताला रसूलुल्लाह को इस सूरत में बता रहा है कि ये बातें अभी आपको बहाने बना के करेंगे, पहले खुश थे कि जा रहे हैं मक्के वाले इन्हें मार देंगे, वापस ही नहीं आएंगे, जान छूटेगी, और जब आप वापस चले जाएंगे फिर ये पैंतरा बदल के और बयान देंगे आपने इनसे क्या कह रहा, अल्लाह खबरें दे रहा है अपने रसूल को। सहरा नशीन जो पीछे रह गए हैं वो बहुत जल्द आपसे कहेंगे हमें हमारे अमवाल और अहलो अयाल ने मशगूल रखा था, हम मजबूरी में काम बहुत ज्यादा हो गए थे, मसरूफियात बढ़ गई थी, हम आपके साथ नहीं आ सके, बस आप हमारे लिए मगफिरत तलब कीजिए, बड़े नेक बन के आ जाएंगे। अब अल्लाह फरमा रहा है ये अपनी जुबानों से वो बात करते हैं जो इनके दिलों में नहीं है, ऐ रसूल कह दीजिए अगर अल्लाह तुम्हें जरर पहुंचाने का इरादा कर ले
या फायदा पहुंचाना चाहे, तो कौन है जो उसके सामने तुम्हारे लिए कुछ इख्तियार रखता हो। इसमें इशारा उनके लिए कि जिस तुम जो बहाने बना रहे हो, अल्लाह तो तुम्हारे दिलों के हाल जानता है, उससे असल में तुमने उसे धोखा देने की कोशिश की है, जिसे कोई धोखा नहीं दे सकता, वो जो चाहे तुम्हारे साथ कर सकता है। और तुम्हारी खयानत की वजह से अगर वो तुम्हें पकड़ करना चाहे तो मेरी इस्तगफार फायदा नहीं देगी। कौन इख्तियार रखता है तुम्हारा, ये जवाब दो उनको, क्योंकि वो कहेंगे हमारे लिए मगफरत तलब कर। और कुरान में गुजर चुका सूरह तौबा में कुछ लोगों के बारे में, ऐ रसूल आप 70 बार भी उनके लिए इस्तगफार करें मैं उन्हें माफ नहीं करूँ। बल्कि अल्लाह तो तुम्हारे आमाल से खूब बाखबर है। 12, बल्कि अब हकीकत ये है, बल्कि तुम ये गुमान करते थे कि पैगंबर और मोमिनीन अपने अहलो अयाल में कभी लौट कर नहीं आएंगे। ये खुश थे, मुनाफिक कितना खन्नास होता है, ये जा रहे वापस ही नहीं आएंगे, जान छूटी, अपने अहलो अयाल की तरफ वापस नहीं आएंगे, मक्का से कभी अपने अहलो अयाल में लौट कर नहीं आएंगे। और ये बात तुम्हारे दिलों में खुशनुमा बना दी गई थी, बड़े तुम खुश हो रहे थे, शैतान ने तुम्हें बड़ा खुशनुमा इस बात को बना दिया था, और तुमने बुरा गुमान कर रखा था, और तुम हलाक होने वाली कौम हो ये इन हरकतों की वजह से। 13, और जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान न लाए, हमने ऐसे काफिरों के लिए दहकती हुई आग तैयार कर रखी है। यानी मुनाफिकों तुम असल में काफिर हो, अल्लाह ताला खोल के उनके सामने रख कि तुम ईमान ही नहीं लाए अल्लाह रसूल पर, तुम्हारे लिए जो ईमान ना लाया दहकती हुई आग उसके लिए तैयार है। 14, आसमानों और जमीन की बादशाही सिर्फ अल्लाह के लिए है, वो जिसे चाहे मगफिरत करे, जिसे चाहे अजाब दे, कोई उस पर जबरदस्ती नहीं कर सकता, और किसी के इख्तियार में नहीं है कि वो माफ करे। माफी का फैसला और अजाब का फैसला अल्लाह ने सादिर करना है, और अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और मेहरबान है। ये गफूर का माना मगफरत से आपको पता चल गया होगा, गफूर यानी गुनाह से जो कमियां बेशियां जो नाखुशगवार असरात पैदा हो गए हैं, और जैसा कि मैंने माना बयान किया तक कि हमने अच्छा काम किया दुश्मन पैदा हो गए, मगफरत यानी उन कमियों बेशियों को दूर करने वाला। पंद्रह, जब तुम गनीमतें लेने चलोगे, अब देखे यहीं से खुशखबरी दी जा रही है गनीमतों की, कि यह सख्त सफर था तुम्हारे साथ नहीं आए, अन करीब जब ऐसे सफर होंगे जिनमें पता चल जाएगा कि फतवात हो रही है गनीमतें हैं, तो ये फिर दुनिया परस्त मुनाफिक ये कहेंगे हमें साथ ले जाओ, आपने कहना नहीं। देखिए 16, जब तुम गनीमतें लेने के लिए चलोगे तो पीछे रह जाने वाले जल्द ही कहने लगेंगे हमें भी इजाजत दीजिए कि हम भी आपके साथ चलें, हमने भी जिहाद करना है। जिहाद नहीं है, पता है कि अब ये ताकतवर है, उन्होंने मार खानी और माल गनीमत मिलना है, कह रहे हैं हम भी चलेंगे साथ। वो अल्लाह के कलाम को बदलना चाहते हैं, क्या मतलब, अल्लाह कह रहे हैं साथ नहीं जाएंगे, कह दीजिए अल्लाह ने पहले ही फरमाया था कि तुम हरगिज हमारे साथ नहीं जाओगे। फिर वो कहेंगे नहीं बल्कि तुम हमसे हसद करते हो। ये होता है मुनाफिक, मुश्किल में साथ ना जाना, जब माल दुनिया मिलना हो कहे मैंने साथ जाना है, और जब सजा के तौर पे कहा जाए कि तूने साथ नहीं जाना, तो बजाय अपनी गंदगी की तरफ तवज्जो करने के, माफी मांगने के, क्या कहता है, तुम लोगों को हमसे हसद है, तुमसे बर्दाश्त ही नहीं हो रहा हमारा दीन। ये नोकीली जुबानों वाले ऐसे होते हैं, बजाय अपने आप को देखने के चढ़ाई करते हैं मोमिनों पर। कह दीजिए अल्लाह ने पहले ही फरमाया था कि तुम हरगिज हमारे साथ नहीं जाओगे, फिर वो कहेंगे नहीं बल्कि तुम हमसे हसद करते हो। अब अल्लाह फरमा रहे ये लोग बहुत कम ही समझते हैं, मुनाफकत का मरज इनको समझने नहीं देते। 16, ऐ रसूल आप पीछे रह जाने वाले सहरा नशीनों से कह दीजिए
तुम अनकरीब एक जंगजू कौम के मुकाबले के लिए बुलाए जाओ। यानी कोई ऐसी जंग का मौका आएगा जहां पर अगली कौम भी ताकतवर होगी, तब अगर तुम आए तो फिर ठीक है, लेकिन जहां पता है कि यहां मुकाबला नहीं हो सकता और मुसलमानों ने जीत जाना है और माले गनीमत मिलेगा, वहां नहीं। जब तक कि तुम्हारा अंदर से दिल चेक ना हो जाए, जिहाद तुम करते हो जहां पे शिकस्त का भी चांस है, वहां जाते हो या नहीं जाते हो। तुम अनकरीब एक जंगजू कौम के मुकाबले के लिए बुलाए जाओगे, तुम या तो उनसे लड़ोगे या वो इस्लाम कबूल करेंगे। यानी लड़ते रहोगे यहां तक कि या वो इस्लाम कबूल कर ले, तुम लड़ाई रोकोगे वरना नहीं रोकोगे। अगर बस अगर तुमने इताअत की इस हुक्म की तो अल्लाह तुम्हें खूबसूरत अजर देगा, और अगर तुमने मुंह फेर लिया जैसा कि तुमने पहले मुंह फेरा था, वही हरकत तुमने दोबारा की, तो वो तुम्हें शदीद दर्दनाक अजाब देगा। 17 अंधे पर कोई हरज नहीं, ये वो लोग जो अगर जहाद पे ना जाएं तो उनका उज्र कबूल है, उन पर कोई मलामत नहीं। अंधे पर कोई हरज नहीं, ना ही लंगड़े पर, ना ही बीमार पर कोई हरज है। जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करता है अल्लाह उसे ऐसी ही जन्नतों में दाखिल फरमाएगा जिनके नीचे नहरें जारी हैं, और जो मुंह मोड़ लेगा अल्लाह उसे शदीद दर्दनाक अजाब देगा। इसमें इशारा है कि जो वाकयन किसी बीमारी किसी सही उज्र की वजह से, न कि मुनाफकत और काम चोरी की वजह से बहाने बनाकर, सही उज्र की वजह से जो साथ नहीं होता तो अल्लाह तबारक व ताला उसको अजर से महरूम नहीं करता। जबकि जो काम वो कर सकता है उसकी ताकत में, उनमें वो रसूल पाक के साथ हो, तो फिर वो चीज़ के जो उसके उसके पास ताकत ही नहीं है, अल्लाह उस अजर से उसे महरूम नहीं करता। 18 बेशक अल्लाह उन मोमिनों से राजी हो गया जो दरख्त के नीचे आपकी बैत कर रहे थे, बस जो उनके दिलों में था अल्लाह ने वो जान लिया। यानी उनके दिलों में खुलूस था, ईमान था, इसलिए अल्लाह उनसे राजी हो गया, लिहाजा अल्लाह ने उन पर सुकून नाजिल फरमाया। वही मैंने अर्ज किया कि जहां पे ईमान होता है वहां अल्लाह मुश्किलात में और सुकून अपना नाजिल करके मोमिन की तकवियत कर देता है, मोमिन को मजबूत कर देता है। वही माना जो गुजरा, ए ईमान वालों अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हें साबित कदम कर देगा। साबित कदम इंसान दिल के मजबूत होने से हो जाता है, इज़्तिराब को अल्लाह कम कर दे। ये ईमान हकीकी पर बहुत सी बरकत होती है, ईमान लफ्जी और जुबानी दावे वाले ईमान पर ये नहीं होता। बस जो उनके दिलों में था वो अल्लाह को मालूम हो गया, लिहाजा अल्लाह ने उन पर सुकून नाजिल फरमाया और उन्हें करीबी फतह इनायत फरमा दी। अब ये करीबी फतह कौन सी है? इसके 2-3 महीनों के अंदर फदक, खैबर, ये यहूदी बस्तियां सब फतह हो गई, करीबी फतह। 19 और बहुत सारे माल गनीमत, यहूदी बहुत सेठ थे, माल गनीमत ढेरों मिला मुसलमानों को, और वो बहुत सी गनीमतें भी हासिल करेंगे, और अल्लाह बड़ा गालिब आने वाला हिकमत वाला है। 20 अल्लाह ने तुमसे बहुत सी गनीमतों का वादा फरमाया है जिन्हें तुम हासिल करोगे, बस ये तो अल्लाह ने तुम्हें फौरी इनायत की है। अभी मदीना पहुंचे नहीं है वापस, अल्लाह कह रहे फौरी तुम्हें दे दी हमने। उसने लोगों के हाथ तुमसे रोक दिए ताकि ये मोमिनीन के लिए एक निशानी हो और तुम्हें राह रास्त की हिदायत दे। मक्का में जंग हो सकती थी, अल्लाह ने रोक दी और तुम्हें और फतुहात की खुशखबरी दे दी। 21 और दीगर गनीमतें भी, और गनीमतें भी जिन पर तुम कादिर ना थे, वो अल्लाह के इहाता कुदरत में थी और अल्लाह हर चीज पर खूब कादिर है। तुमने अपनी जिम्मेदारी निभाई, अब खुदा तुम्हें ये देने ही वाला है। अनकरीब 22 और अगर कुफार तुमसे जंग करते तो पीठ दिखाकर फरार करते। ये अल्लाह ताला कह रहे तुमने जो बैत की थी ना पक्की हमारे रसूल के साथ, अगर उसके बाद भी वो लड़ पड़ते, तो अल्लाह कह रहे
वो ही भागते। लेकिन अभी खुदा चाहता है कि पहले उधर के दुश्मनों का खात्मा हो जाए, तबलीगात का मौका मिल जाए जितनों ने मुसलमान होना ताकि वो मुसलमान हो जाए, और उसके बाद फिर अल्लाह मक्का भी फतह करवा देगा। अगर कुफार तुमसे जंग करते तो पीठ दिखाकर फरार करते, फिर वो ना कोई कारसाज पाते और ना कोई मददगार। अल्लाह के मुकाबले में कौन बन सकता है? 23, अल्लाह के दस्तूर के मुताबिक, अल्लाह की उस सुन्नत के मुताबिक जो पहले से चली आ रही है तमाम कौमों में, और आप अल्लाह के दस्तूर में कभी कोई तब्दीली नहीं पाएंगे। 24, और वही तो है जिसने कुफार पर तुमको फतह याब करने के बाद वादी मक्का में उनके हाथ तुमसे और तुम्हारे हाथ उनसे रोक दिए, और अल्लाह तुम्हारे आमाल पर खूब नजर रखता है। जब फतह मक्का हुई तो इस तरह अल्लाह ने हालात बना दिए कि जंग करनी ही ना पड़े, जंग वहां पर करनी नहीं पड़े। अलबत्त माजरत चाहता हूं, ये फतह मक्का का नहीं है, ये भी हुदैबिया का ही चल रहा है। फतह मक्का अभी बाद में आएगी, ये हुदैबिया में अगर जंग हो जाती तो क्या होता, अल्लाह ताला बता रहा है। बहुत सारे लोग थे मक्का में जो मुसलमान हो चुके थे, छुपाया हुआ था, मुसलमानों को पता ना चलता, और मुसलमान उनको भी हो सकता है कत्ल कर देते ना सब उनको काफिर समझते हुए। ये अल्लाह ताला फरमा रहा है। और वही है जिसने कुफार पर तुमको फतह याब करने के बाद, इस फतह याब से मुराद अल्लाह ताला कह रहे तुम जीत गए हो, बगैर जंग के जीत गए हो, तुम्हें कुफार पर फतह याब करने के बाद वादी मक्का में उनके हाथ तुमसे और तुम्हारे हाथ उनसे रोक दिए, और अल्लाह तुम्हारे आमाल पर खूब नजर रखता है। 25, यही वो लोग हैं जिन्होंने कुफर किया और तुम्हें मस्जिदुल हराम से रोका और कुर्बानियों को भी अपनी जगह तक पहुंचने से रोक दिया। कुर्बानियों के जानवर रसूलुल्लाह और साहबा साथ लेकर आए थे ताकि वहां कुर्बान करेंगे। और अगर ऐसे मोमिन मर्द और मोमिना औरतें ना होती जिन्हें तुम नहीं जानते थे मक्का में कि वो इस्लाम कबूल कर चुके हैं, और ये कि कहीं तुम उन्हें रोंद ना डालो, अगर ये खतरा ना होता, और बेखबरी में उनकी वजह से तुम्हें भी जरर पहुंच जाए, वो भी अपने दिफा में तुम पर हमला कर दे और वह मुसलमान मुसलमान को गलती से मार बैठे, अगर ऐसा ये खतरा ना होता तो हम तुम्हें इजाजत दे देते जंग की, यही जंग करो, ताकि अल्लाह जिसे चाहे अपनी रहमत में दाखिल करे। अगर अलग अलग हो जाते तो उनमें से जो काफिर हैं हम उन्हें दर्दनाक अजाब देते, यानी अगर पता लग जाता कौन मोमिन है कौन काफिर है तो हम काफिरों को दर्दनाक अजाब देते तुम्हारे हाथों से, हम तुम्हें कहते यही पे जंग शुरू कर, लेकिन हमने तुम्हें अभी इजाजत नहीं दी। 26, जब कुफार ने अपने दिलों में तासुब रखा, जाहिलियत का तासुब, यानी वो तासुब की वजह से हमने नहीं इसको घुसने देना, इनको हमने नहीं कबूल करना, इनको ये तासुब अपने बुतों का, अपने गलत अफकार का, अकायद का तासुब, जब कुफार ने अपने दिलों में तासुब रखा, जाहिलियत का तासुब, तो अल्लाह ने अपने रसूल और मोमिनों पर अपना सुकून नाजिल फरमाया, यानी वो तासुब की वजह से जिद कर रहे थे, मोमिनों में इज़्तिराब पैदा हो रहा था, अल्लाह ने अपना सुकून नाजिल फरमा दिया, अपने रसूल पर और मोमिनीन पर अपना सुकून नाजिल फरमाया, और उन्हें तकवा के उसूल पर कायम रखा, उनको उनके कदम जमा दिए, और वो इसके ज्यादा मुस्तहिक और अहल थे। अल्लाह उसी की मदद करता है जो मुस्तहिक और अहल होता है, उसके अंदर भी कुछ मौजूद हो तब खुदा उसकी मदद करता है, और अल्लाह हर चीज का खूब इल्म रखता है। 27, बेशक अल्लाह ने अपने रसूल के हक पर मबनी ख्वाब को सच्चा साबित किया, अल्लाह यही कह रहा है सच्चा हो गया तुम आओगे, कि अल्लाह ने चाहा तो तुम लोग अपने सर तराश कर और बाल कतरवा कर, बाल कतरवाना क्या है, तकसीर कहते हैं, या तो सर मुंडवाना होता है उसे हल्क कहते हैं, और या तकसीर करनी होती है थोड़े से बाल काटने होते हैं, ये करवा कर अमन के साथ बिला खौफ मस्जिदुल हराम में जरूर दाखिल होगे। अभी अल्लाह कह रहा है, अल्लाह ने कर दिया वादा सच्चा पूरा जो रसूल ने देखा था,
तुम जरूर मस्जिदुल हराम में दाखिल होगे अमन के साथ, बगैर खौफ के साथ। बस उसे वो बात मालूम थी जो तुम नहीं जानते थे ए मुसलमानों। बस उसने उसके अलावा भी एक नजदीकी फतह मुमकिन बना दी। फतेह मक्का तो होगी, तुम जाओगे वहां पर, उसके अलावा और फतह भी अल्लाह ताला तुम्हें देगा। जैसे मैंने अर्ज किया कि कई बस्तियां फतह हो गई यहूद वगैरह की। 28, और वही तो है जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि वो इसे हर दीन पर गालिब कर दे। और गवाही देने के लिए अल्लाह काफी है। अल्लाह कह रहा है हर दीन पर इसको मैं गालिब करूंगा, इस और इस पर सबूत चाहते हो, अल्लाह की गवाही काफी है, कोई गवाह की जरूरत नहीं। अब ये आयत एक बड़ी हद तक अल्लाह ने सच कर दिखाई और सरजमीन हिजाज और अतराफ पर मुसलमानों की हुकूमत कायम हुई, ठीक है। लेकिन इसका जो मुकम्मल शक्ल है लियुदहिरहु अलद्दीन कुल, कि तमाम आईन तमाम चीजें जो दुनिया में है सब पे गलबा पाएगा, ये खुदाबंद आलम के फजल करम से इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के जमाने में ये वादा पूरा होगा। अगरचे एक बड़ी हद तक रसूलुल्लाह के जमाने में भी अल्लाह ने ये वादा पूरा करके दिखाया और वो जो कमजोर थे उनको हुक्मरान बना दिया, वो जो ताकतवर थे वो कमजोर कर दिया अल्लाह। 29, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और जो लोग उनके साथ हैं। अब रसूलुल्लाह के साथियों की सिफात अल्लाह उनकी तारीफ कर रहा है, उनकी सिफात बता रहा है, और जो लोग उनके साथ हैं वो कुफार पर सख्त गिर, यानी जो हकीकत में रसूलुल्लाह का साथी अंदर से वो उसका सगा रिश्तेदार भी हो सख्त, और जो अपने रिश्तेदारों के सिफारिशी बन जाए उनमें थोड़ा बहुत प्रॉब्लम मौजूद है। कुफार पर सख्त गिर और आपस में मेहरबान है। आजकल कुछ मुसलमान है आपस में सख्त, और अगर कोई काफिर आ जाए तो बड़े प्यार मोहब्बत से वेलकम करते हैं, 32 के 32 दांत उनका दिल करता है बाहर निकाल के रख दे, ऐसी स्माइल पास करते हैं उसको। लेकिन जब अपने मुसलमानों से पाला पड़ता है तो ऐसा लगता है कि दरिंदा है, ठीक है। ये बिल्कुल उलट है जो अल्लाह ने सिफात बयान की है रसूलुल्लाह के लश्कर की। अलबत्ता ये कुफार पर सख्ती बैकग्राउंड देख ले, वो कुफार के जो हालत है जंग में, वरना तो कुफार को ही तबलीग करनी है, दीन की तबलीग करनी है अच्छे अखलाक से मिसाल के तौर पर। लेकिन जो दीन के दुश्मन है उनके साथ और रवैया रखा जाए। और यहां पे ये भी सुन ले, अगर वो दीन के दुश्मन किसी जमाने में मुसलमानों की शक्ल में ही हो, खयानत कर रहे हो, तो आप देखते हैं नेजुल बलागा में मौला अली अलैहि सलाम का लहजा उन लोगों के साथ के जो जिन्होंने बैत की हुई है इंतहाई सख्त। मौला उनसे कहते हैं तुम ए मर्दों की शक्लों वाले ना मर्दो, और आप नेजुल बलागा पढ़े कितना अजियत लहजे से पता लगता है कितना तंग किया इन्होंने, कितनी खयानत किया इन्होंने मौला के साथ। इसलिए मौला अली अलैहिस्सलाम का लहजा सख्त, वरना मौला अली अलैहिस्सलाम अपने अखलाक में भी रसूलुल्लाह के शागिर्द बेहतरीन अखलाक के मालिक। और जहां पर आप वाकयात उनकी सीरत के देखते रहते हैं, गिरिया करते हैं जब एक एक ऐसी औरत जिसका शौहर मौला के साथ लश्कर में गया और शहीद हो गया, वो गिला करती है कि अली जो है उसको परवाह ही कोई नहीं मेरी। मौला अपने पुश्त पर अनाज उठा के लाते हैं और उस औरत से कहते हैं तू सालन बना और रोटियां मैं पकाता हूं, और साथ साथ उस शहीद के यतीम बच्चों से खेलते हैं और गिरिया करते जाते हैं। ये लेकिन जो दीन के साथ खयानत कर रहे, जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहे, उनके साथ मौला का लहजा सख्त देखते हैं नेजुल बलागा में।
और जो लोग उनके साथ हैं वो कुफार पर सख्त गिर और आपस में मेहरबान है, आप उन्हें रुकू सुजूद में देखते हैं, यानी अल्लाह की इबादतों में मशगूल होते हैं। वो अल्लाह की तरफ से फजल और खुशनूदी के तलबगार है, सजदों के असरात उनके चेहरों सजदों के असरात से उनके चेहरों पर निशान पड़े हुए हैं। उनके यही औसाफ तौरात में भी हैं और इंजील में भी उनके यही औसाफ हैं, यानी नबियों के साथी सजदे करने वाले रुकू करने वाले, मोमिनों के साथ नर्म कुफार के साथ सख्त। तौरात और इंजील में बात तो असहाबे रसूल नहीं थे, लेकिन जैसे अल्लाह ने कहा ना, ऐ नबियों ये तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है, सिफात एक जैसी होती है, साथियों की भी दुश्मनों की भी मुनाफिकों की। इंसान देखे कि मेरे अंदर कौन सी सिफात है। अब अल्लाह ताला एक मिसाल दे रहे हैं कि कैसे बिल्कुल छोटी सी ये तादाद थी जो अब बढ़ बढ़ के इतनी ज्यादा हो गई, जैसे एक खेती जिसने जमीन से अपनी सुई निकाली। आप देख सकते हैं यहां पे जब फसल उगती है, जैसे गंदम चावल, पहले बिल्कुल बारीक से सुई निकलती है जमीन के अंदर, फिर उसे मजबूत किया, फिर वो मोटी हो गई, कई पौधे एक ही जगह से निकल आते, फिर अपने तने पर सीधी खड़ी हो गई और किसानों को खुश करने लगी। यहां किसानों से मुराद रसूलुल्लाह है, कि वो जो चंद के कलील कमजोर सी तादाद थी, अब वो इतने ज्यादा हो गए हैं, जिसकी मेहनत है, जिसने वो खेती लगाई है, वो उनको देख देख के खुश होता है, जैसे किसान जब उसका खेत उगता खुश होता है। ताकि और किसानों को खुश करने लगी ताकि इस तरह कुफार का जी जलाए। अब जो मुखालिफ है वो रसूलुल्लाह के साथियों की तादाद को देखकर उनका दिल जलता है, गैज़ व गज़ब का शिकार होते हैं। रसूलुल्लाह खुश होते हैं, उनकी आंखें ठंडी होती हैं और कुफार का दिल गजबनाक होता है। अब देखिए कुरान मजीद इतनी तारीफें करने के बाद भी ये नहीं कह रहा कि सारे के सारे हमने बख्श दिए। तवज्जो कीजिए क्या फरमाता है, इनमें से जो लोग ईमान लाए और अमल साले बजा लाए। अब हकीकी सिफत बता रहा है, क्योंकि हो सकता है इस खेती में कुछ जड़ी बूटियां भी हो, इस खेती में कोई नामतलूब पौधे भी हो गए, तो उनको क्लियर करने के लिए, ऐसा नहीं कि तुम इधर खड़े हुए हो तो अब सारा कुछ माफ हो गया तुम्हारा। इनमें से जो लोग ईमान लाए और आमाल साले बजा लाए उनसे अल्लाह ने मगफिरत और अजर अजीम का वादा किया है। सूरह हुजरात, हुजरात हुजरे की जमा है और मुराद रसूलुल्लाह के हुजरात हैं, जो उनकी अजवाज के हुजरात थे जहाँ रसूलुल्लाह रहा करते थे। बना में खुदाए रहमान रहीम, ए ईमान वालो अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो, यानी अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म देने से पहले किसी मामले में तुम आगे बढ़ के हुक्म ना दे दिया करो, और अल्लाह से डरो, यकीनन अल्लाह खूब सुनने वाला जानने वाला है। दो, ऐ ईमान वालों अपनी आवाजें नबी की आवाज से बुलंद ना करो और नबी के साथ ऊंची आवाज से बात ना करो, जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे के साथ ऊंची आवाज में बातें करो। रसूलुल्लाह का अदब बताया जाए, क्योंकि बाज अफराद से बाज बुजुर्ग सहाबा से ये गलती हुई थी, रसूलुल्लाह की महफिल में ऊंचा ऊंचा कलाम किया, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अगर ऐसा करोगे कहीं तुम्हारे आमाल हब्त हो जाएं और तुम्हें खबर भी ना हो। रसूल की बेअदबी, रसूल की के सामने आवाजें ऊंची कर देना, ये ऐसा जुर्म है कि अल्लाह तुम्हारे आमाल हब्त कर सकता है, लिहाजा ऐसी हरकत न करना। तीन, जो लोग अल्लाह के रसूल के सामने धीमी आवाज में बात करते हैं, बिला शुबा यही वो लोग हैं जिनके दिल अल्लाह ने तकवा के लिए आजमा लिए, ये आजमाए हुए, इनका लहजा नबी के पास कभी ऊंचा नहीं होता। इनके लिए मगफिरत और अजर अजीम है।
अल्लाह ताला तकल्लुफ नहीं करता, अल्लाह ताला हमारी तरह नहीं कहता बुजुर्गान ने कहा है कि हम यूं, ये कायदा है, कुरान कायदा बताता है, बुजुर्गान नहीं बताते। हमारे जो बुजुर्गान रहे उन्होंने कहा है कि ये हमारा उसूल कायदा है, कुरान मजीद की वाज़े आयात से हटकर कोई कायदा ज़ाब्ता नहीं हो सकता। क़यामत तक के लिए मेयार कुरान है, जो कुरान कह रहा है। अगर मेरा रसूल भी, ऐ रसूल कह दीजिए, अगर मैं भी नाफरमानी करूं पकड़ा जाऊंगा, उस कानून से, अल्लाह के कवानीन से आप इस्तिस्ना कर लेंगे, कोई इस्तिस्ना नहीं। अगर रसूलुल्लाह के साथ रहने वाला शख्स भी अगर रसूलुल्लाह से खयानत करता है, रसूलुल्लाह के अहकाम को पामाल कर देता है, कुरान मजीद ने कोई तकल्लुफ नहीं किया। ये तो सारे खिताब ही सहाबा के साथ है, आप कहां से नए नए कानून बना के लेकर आ गए? बातिल है ये बात, अपनी जगह पता होनी चाहिए कि रसूलुल्लाह की अजवाज मुतहरात और रसूलुल्लाह के दीगर असहाब, जिसके बारे में आपको मालूम है, आयतुल्लाह रहबर मुअज्जम आयतुल्लाह सैयद अली खामिनाई ने भी फतवा दिया कि मुकद्दसात बिरादरान अहल सुन्नत की तौहीन हराम शरई है। तौहीन करना तरीका नहीं है रसूलुल्लाह को और अहले बैत को। जंग सिफीन में मौला नहजुल बलागा में मौजूद है, मौला ने देखा उनके लश्कर के कुछ अफराद बदजुबानी कर रहे थे लश्कर शाम के बारे में। मौला ने कहा मुझे ये तुम्हारी हरकत नापसंद है, लिहाजा आप कोई मौला का नाम लेके भी ये हरकत करें, मौला को पसंद नहीं है। मौला अल्लाह का दीन लागू करने आए, ना कि अल्लाह के दीन के खिलाफ कोई हरकत हो रही हो तो मौला कहे क्योंकि मेरे नाम पे हो रही है, क्या बात है तुम्हारी। मौला ने फरमाया नापसंद है, ये ना करो। जो उनकी खता है, उनकी गलत बात है, वो बयान करो, ये बदजुबानी ना करो। ये बदजुबानी करने वाले पता नहीं किसकी रविश पे चल रहे हैं, मौला अली की रविश नहीं है। लेकिन कुरान मजीद के कवानीन से कोई इस्तिस्ना नहीं, इस पर तवज्जो होनी चाहिए। जो लोग आपको हुजरों के पीछे से पुकारते हैं बिला शुबा उनमें से अक्सर अकल ही नहीं रखते। हुजरों के पीछे से पुकारते हैं क्या मतलब? ये एक कबीला था बनी तमीम, ये रसूलुल्लाह से मुलाकात के लिए आए, रसूलुल्लाह भी घर अंदर थे, बाहर से इन्होंने जोर जोर से कहा कि बाहर निकली, हमें मिलना है आपसे, हमें आपसे मिलना है। और उससे पहले भी कुछ लोग आते थे और बेतरबियत थे, आकर बाहर से ही रसूल जब उनका दिल किए जब पहुंचे, यानी कि रसूल पाक आराम कर रहे होंगे, कुछ कर रहे होंगे, बाहर निकली हमें आपसे मिलना है, अल्लाह ने इनको मना फरमाया। जो लोग आपको हुजरों के पीछे से पुकारते हैं बिला शुबा उनमें से अक्सर अकल नहीं रखते, बेवकूफ है। पांच, और अगर ये लोग सब्र करते यहां तक कि आप उनकी तरफ निकल आते तो उनके लिए बेहतर था, और अल्लाह बड़ा मगफिरत करने वाला, खूब रहम करने वाला है। छह, ऐ ईमान वालों, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास खबर लेकर आए, ये वलीद जो हजरत उस्मान के जमाने में कूफा का खलीफा था और बाद में फजर की नमाज शराब पिला पीकर नशे में चार रकत पढ़ा दी और बाकी आपको मालूम है, इसको रसूलुल्लाह ने एक कबीला उसकी तरफ भेजा। इस शख्स की पहले से उनके साथ कोई लड़ाई थी इस्लाम से पहले। अब जब ये गया तो वो कबीले के लोग रसूलुल्लाह के नुमाइंदे का इस्तकबाल करने के लिए इकट्ठे निकले। ये बेईमान डर गया, क्योंकि कुरान ने इसे फासिक कहा है, इसलिए बेईमान कह रहा, ठीक है ना। ये फासिक डर गया कि मेरी पुरानी दुश्मनी थी, मुझे मारने तो नहीं आ रहे। उनसे मिले बगैर वापस भाग गया और रसूलुल्लाह से क्या जाकर कहा, उन्होंने इनकार कर दिया ज़कात देने से और उन्होंने मुझे मारने आने लगे थे। अब जब रसूलुल्लाह ने यह सुना तो लश्कर को तैयारी का हुक्म दे दिया। ये आयात नाज़िल,
ऐ ईमान वालो, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो तहकीक कर लिया करो। बाज लोगों ने बड़ा जोर लगाया इस बंदे को साबित करने के लिए कि ये फासिक नहीं है क्योंकि उनकी पार्टी का बंदा है। इमाम हुसैन के साथ जितने नेक लोग आए सब बागी हैं, ऐसा अंधा फतवा देते, और जो इमाम हुसैन की मुखालफत की है उनके मेकअप करते रहते हैं उनको खूबसूरत बनाने के लिए, तवीले करते हैं, आयात कुरान को पामाल करते हैं, सरीह अहदीस रसूलुल्लाह को पामाल करते हैं डिफेंड करने के लिए बाज खायनीन को, कि जिनका अगर अपने दिल में भी झांके तो उनकी खयानत वाज़े है। जिसको कुरान फासिक कह रहे इसी ने बाद में गवर्नर बना और शराब पी इसने, कुरान गलत बात नहीं करता। ऐ ईमान वालों अगर कोई फासिक तुम्हारे पास खबर लेकर आए तो तहकीक कर लिया करो, कहीं नादानी में तुम किसी कौम को नुकसान पहुंचा दो फिर तुम्हें अपने किए पर नादिम होना पड़े। साथ और तुम्हें इल्म होना चाहिए कि अल्लाह का रसूल तुम्हारे दरमियान मौजूद है, अगर बहुत सारे मामलात में वो तुम्हारी बात मान लें तो तुम खुद मुश्किल में पड़ जाओगे। ये क्यों फरमाया जा रहा है? कुछ मुसलमान इसरार कर रहे थे, जज्बाती होते ना, लड़ना है उनसे, उन्होंने ये कर दिया, तो कुरान कह रहा है कि रसूल की बात मानो, तुम ना आगे बढ़ा करो अपने जज्बात में, अगर बहुत से मामलात में अल्लाह का रसूल तुम्हारी बात मान ले तो तुम खुद मुश्किल में पड़ जाओगे, लेकिन अल्लाह ने ईमान को तुम्हारे लिए महबूब बनाया, तुम्हें ईमान अच्छा लगता है और उसे तुम्हारे दिलों में मुजय्यन फरमाया, यानी उसका तकाजा है कि रसूलुल्लाह को तुम गाइड नहीं करो, रसूलुल्लाह तुम्हें गाइड करे। और कुफ्र और फिस्क और नाफरमानी को अल्लाह ने तुम्हारे लिए नापसंदीदा बना दिया इस ईमान के सदके में, यही लोग राह रास्त पर हैं जो रसूलुल्लाह को गाइड ना करें बल्कि रसूलुल्लाह से गाइडेंस लें। 8, अल्लाह की तरफ से फजल है और नेमत है तुम पर कि तुम आए, तुम्हें अल्लाह ने ईमान अता फरमाया और अल्लाह खूब जानने वाला हिकमत वाला है। 9, अगर मोमिनों के दो गिरोह आपस में लड़ पड़े तो उनके दरमियान सुलह करा दो, अगर दो मोमिनीन की जमातें आपस में लड़ पड़े तो पहला फरीजा क्या है कि मोमिनीन जो उस फरीक में नहीं है वो सुलह करवाएं। देखिए कुरान कितना जबरदस्त बहानेबाजियों को खत्म कर देता है कुरान, अगर मोमिनीन के दो गिरोह आपस में लड़ पड़े तो उनके दरमियान सुलह करा दो, फिर अगर उनमें से एक दूसरे पर ज्यादती करे, ये बगावत है, अगर एक उनमें से दूसरे पर ज्यादती करे तो फिर न्यूट्रल नहीं रहना, फिर न्यूट्रल नहीं रहना, तो फिर जो ज्यादती करने वाला है उससे लड़ो यहां तक कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ लौट आए, फिर अगर वो लौट आए तो उनके दरमियान अदल से सुलह कराओ। ये नहीं है कि अगर एक ने किसी का हक मार लिया, जाती कर लिया, अब आपको सुलह करो मुसलमान भाई भाई, मिट्टी पाओ खत्म करो बात को, ये बेईमानी नहीं करनी, जिसने नुकसान किया जाती किया अदल के साथ सुलह करवानी, उससे कहना चल अपनी सजा भुगत, वरना क्या होता है ये जुल्म से भरे हुए मुआशरों में एक जालिम एक हरकत कर लेता है और मजलूम जो है उससे ज्यादती कर लेता है, उसका हक मार लेता है, बाद में कहते हैं चलो जी मिट्टी पाओ, उस गरीब को प्रेशर में कर देते हैं मिट्टी पाओ सुलह कर लो सुलह, वो गरीब कहां जाए, कहां से इंसाफ लेगा, बेचारा मजबूरन सुलह कर ले। अल्लाह कह रहे अदल के साथ सुलह करानी है तुमने, बेईमानी नहीं करनी और इंसाफ करो, यकीनन अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। 10, मोमिन तो बस आपस में भाई भाई है, बस यानी मोमिनों का एक रिश्ता है अल्लाह की नजर में भाई भाई, और कोई रिश्ता नहीं, लिहाजा तुम अपने दो भाइयों के दरमियान सुलह करा दो और अल्लाह से डरो ताकि तुम पर रहम किया जाए। 11, ऐ ईमान वालों कोई कौम किसी कौम का मजाक ना उड़ाए, इस्लाम कबूल कर लिया, इस्लाम से पहले कुछ लोगों ने जाहिर है बड़ी खराबियां की हुई थी, गुनाह किए हुए थे, तो पहले तो इस्लाम से पहले एक कबीला दूसरे कबीले का मजाक उड़ाए, उन पर तंज वगैरह करे, ये आम था,
अब जब ये मुसलमान हो गए तो बाज़ औक़ात ये हरकतें होती थी कि एक कबीला दूसरे कबीले पर तंज कर दे, एक इस कबीले का बंदा दूसरे पर तंज करे। चूँकि ये तंज करना और ये ऐसी हरकतें करना लड़ाइयों का सबब है, इससे मोहब्बतें कम होती हैं, नफरतें बढ़ती हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं अब ये ना करो, हो सकता है जिसका तुम मजाक उड़ा रहे हो वो तुमसे बेहतर। और ये आजकल ये जो एक मसलक दूसरे मसलक का मजाक उड़ाते आज ये उनके लिए, अल्लाह कह रहे हो सकता है वो तुमसे बेहतर हो। अब ये कोई ना कहे कि हम तो बरहक के, वो हमसे बेहतर कैसे हो सकते हैं। अल्लाह कह रहा है कि तुम्हें पता नहीं है, अल्लाह को बेहतर पता है। अल्लाह कह रहा है मजाक मत उड़ाओ, क्योंकि ये तो फिर हर फिरका हर मसलक यही कहेगा हम हक पर हैं तो दूसरे बातिल पर हैं तो हम बेहतर हैं, लिहाजा मजाक उड़ा सकते हैं। गौर कीजिएगा, अल्लाह कह रहा है हो सकता है तुम ऐसे ही अपनी शो में अंधे हुए हो और वो तुमसे बेहतर हो, लिहाजा ये मजाक और तमस्कुर एक दूसरे का ना उड़ाओ। ऐ ईमान वालो, कोई कौम किसी कौम से तमस्कुर ना करे, हो सकता है वो लोग इनसे बेहतर हो, और ना ही औरतें औरतों का मजाक उड़ाए, मुमकिन है वो इनसे बेहतर हो जिनका मजाक उड़ाया जा रहा है। और आपस में एक दूसरे पर ऐब ना लगाया करो, ये तो ऐसा है ये तो वैसा है, एक दूसरे और एक दूसरे को बुरे अलकाब से याद ना करो। ईमान ले आने के बाद बुरा नाम लेना बहुत नामुनासिब है। यानी एक शख्स मुसलमान हो गया, अब उससे कहा जाए अब मुझे तेरा पता है तू पहले क्या क्या करता रहा। और इसी से आज के लिए अगर कोई शख्स उसकी साबका जिंदगी खराब गुजरी लेकिन उसने अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ली और उसका अमल बता रहा कि वो ठीक हो गया, अब कोई उसको ताना दे और तू जो नेक बना हुआ 900 चूहे खा के बिल्ली हज पे चली, आजकल जैसे जुमले बोले जाते हैं और ये देखने में आता है। अगर किसी शख्स मसलन आजकल जो आम रूटीन है नौजवानों में स्टूडेंट्स में अजीब व गरीब हरकत करते हैं, लगवियात बेहुदा महफिलें, अगर उनमें से कोई एक अल्लाह उसको हिदायत दे देता है और वो दीन उसका मजाक उड़ाता, ये भी अब जनाब इस्लाम की इसको भी हवा लग गई और पता नहीं क्या क्या मसलन हरकतें कर चुके। ईमान लाने के बाद बुरा नाम लेना कितना नामुनासिब है। और जो लोग बाज नहीं आते, लफ्ज है जो तौबा ना करें इससे, वही जालिम। ऐ ईमान वालो, आयत नंबर 12, ऐ ईमान वालो बहुत सारे गुमानों से बचो, गुमान ना करने शुरू कर दिया करो, ये इतनी बुरी, अल्लाह महफूज रखे। यानी कोई भी गैर मामूली हम हरकत देखते हैं अपने आसपास फौरन बुरा गुमान करना शुरू हो जाए, जबकि अल्लाह कहता है मोमिन के बारे में अच्छा गुमान करो। वो वाक्य इफ्क में गुजरा ये कि मोमिनों ने एक दूसरे के बारे में अच्छा गुमान क्यों नहीं किया, क्यों गंदी खबर को लेकर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। ये ऐसा मर्ज है कि जो बहुत कम लोग हैं जो इससे बचते हैं, बदगुमानी और खबरें फैलाना। पर ऐ ईमान वालों बहुत सारे गुमानों से बचो, बाज गुमान यकीनन गुना है। अजीब है, जब तक इंसान अमल ना करे वो गुना नहीं बनता, लेकिन अल्लाह कह रहे हैं बाज गुमान गुना, क्यों? तुझे मोमिन भाई से दूर कर देंगे, उसकी उस बेचारे की तू तहकीक नहीं करेगा, गुमान में पड़ा रहेगा, उससे दूर हो जाएगा। अल्लाह भाई भाई देखना चाहता है, तू या तो जा क्लियर कर ले उसके पास कि तूने ये हरकत की है या नहीं की, वरना दिल में तू लगा रहेगा तो उसका दुश्मन बन जाएगा, शैतान तुझे दुश्मन बना देगा। लिहाजा देखने में आया है, आप तवज्जो कीजिए, ये हमारे आसपास ये देखने में आता है कि किसी के बारे में बदगुमानी है, ऊपर से शो नहीं करेंगे, शो नहीं करेंगे, भाई भाई बने हुए। हाँ, जब कभी उससे किसी बात पर इख्तलाफ हो गया फौरन कहेंगे तूने तो उस वक्त भी ये गंदी बात की थी, अगर उससे गंदी बात की थी तो पहले तुम्हें शर्म नहीं आई, तुम बता देते, पहले क्यों दिल में बुग्ज पालते रहे। ये अल्लाह ताला कह रहे बाज गुमान गुना होते, जाके क्लियर कर लो, अपने अंदर उस निजासत को पालो नहीं। ऐ ईमान वालों बहुत से गुमानों से बचो, बाज गुमान यकीनन गुना है, और तजस्सुस भी ना किया करो, तुम्हें अल्लाह ताला ने जासूस का ओहदा नहीं दिया कि सबके घरों की खबरें तुम्हारे पास होनी चाहिए, इसका मुंह क्यों बना हुआ है। हाँ, उसकी तकलीफ दूर करने के लिए उसे करो,
नहीं है कि उसका मुंह बना हुआ है, आज जरूर इनके घर में लड़ाई हुई है, आज कोई मुसीबत आई है, सारे मोहल्ले में जाकर। कुछ खवातीन होती हैं, ये तवज्जो के साथ सुने, कुछ खवातीन होती हैं कि अगर उनको पता चल जाए, हर जगह मौजूद होती है, हो सकता है यहां भी मौजूद हो, तवज्जो से सुने, उनका काम क्या होता है कि खबरें इकट्ठी करना और उसके बाद जिस घर में जाना उस घर में वो खबर पहुंचाना। तुमने सुना उधर ये मसला हो गया, उसके साथ ये हो गया, फलान हो गया। अल्लाह इनसे कह रहे तजस्सुस ना करो, और उसके बाद फिर और जगह पे कुरान ने बताया उठाकर चुगलियां दूसरों को जाके बताना, रिपोर्टें देना। बाज औरतें ये काम ज्यादा करती, मर्द हो या औरत हो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हर मुआशरे को चाहिए कि ऐसे लोग कि जो एक की चुगली उठा के दूसरे के घर जाते हैं उनको रोके और कहे तुमने क्यों आकर गीबत की है किसी की मेरे सामने। मोमिन की जिम्मेदारी यह बनती है। ऐसे बेईमान मर्द और ऐसी बेईमान औरतें, हो सकता है मुतदय्यन लोगों के दरमियान में रह रहे हो, दूसरों को बदनाम करते हैं, कोई नाखुशगवार वाकया हो गया कि जो नहीं मालूम होना चाहिए, यह बेईमान एक घर में दूसरे घर में तीसरे घर में जाकर रिपोर्टिंग करते हैं। मोमिनों का और मोमिन मर्दों और औरतों का फर्ज बनता है जिसके पास रिपोर्ट लेकर आए उसे कहे तुझे शर्म नहीं आती, इज्जतें लोगों की तू पामाल करती है, अगर तुझे बताना है तो जो जिम्मेदार है जिनको पता होना चाहिए उनको बता, आम घरों में क्यों खराबी करती फिरती है तू। बहुत गंदी हरकत है जो बाज खन्नासों में पाई जाती है और वो ये हरकतें करते, बदनाम कर देते हैं लोगों को, उनको खबर ही नहीं होती कि क्या क्या इन्होंने पीछे से गलीज अल्फाज बोल दिए। ऐ ईमान वालों, बहुत से गुमानों से बचो, बाज गुमान यकीनन गुना है, और तजस्सुस भी ना किया करो, और तुम में से कोई भी एक दूसरे की गीबत ना करे, और गीबत से इतनी नफरत है, मिसाल देखिए, क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करेगा कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए, यानी वो तो मौजूद ही नहीं है जिसको कि अपना वो दिफा करे और तुम उसकी गीबत कर रहे हो। इससे तो तुम नफरत ही करते हो कि गोश्त मुर्दा भाई का खाओ। अल्लाह यकीनन बड़ा तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है, तौबा कर लो इससे। 13, ऐ लोगों, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत से पैदा किया है, फिर तुम्हें कौमे और कबीले बना दिया ताकि तुम एक दूसरे को पहचान लो, पहचानने में आसानी हो, ना ये कि कौमे कबीले बर्तरी का सबब है, मैं ऊंची कौम का हूं तू नीची कौम का है, ये बेईमान, इसको इस्लाम की हवा ही नहीं लगी, इसने इस्लाम हिंदुओं के साथ मिक्स करके लिया हुआ है, ये कमी कौम है, हम बड़ी ऊंची कौम है। अल्लाह का कलाम सुन लीजिए, फिर तुम्हें कौमे और कबीले बना दिया ताकि तुम एक दूसरे को पहचानो, अल्लाह का मेयार, तुम में से ज्यादा इज्जत वाला अल्लाह के नजदीक यकीनन वो है जो तुम में से ज्यादा परहेजगार है, अल्लाह यकीनन खूब जानने वाला बाखबर है। 14, आराबी, कोई आराब देहाती बदू बदवी लोग कहते हैं हम ईमान लाए हैं, ए रसूल कह दीजिए तुम ईमान नहीं लाए, बल्कि तुम यूं कहो हम इस्लाम लाए हैं और ईमान तो अभी तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हुआ। यहां ईमान और इस्लाम का फर्क समझ ले, अगर दोनों हकीकी हो तो फिर एक ही चीज है, जुड़े हुए, लेकिन मुनाफिक का इस्लाम होता है, ईमान नहीं होता, इस्लाम होता है, लिहाजा जो जाहिर में कलमा पढ़ ले आकर मुसलमानों को हुक्म है इसको मुसलमान कहोगे तुम, अगरचे ये दिल से ईमान ना लाया हो वो अल्लाह इसको सेट करेगा बाद में। ये आए थे, इन्होंने कहा कि हम ईमान ले आए, अल्लाह ने कहा इनसे कहो तुम ईमान नहीं ले आए, कहो हम इस्लाम ले। ईमान का ताल्लुक है दिल से मान लेने से और इस्लाम जाहिरी तौर पर झुक जाने से, अगर ये हकीकी हो तो बेहतरीन है, दोनों होने चाहिए, दिल से मानना और अमल में साबित करना कि मैं झुक गया हूं, अल्लाह की नाफरमानी नहीं करता, ये सही है। अगर दिल से मान ले अमल ना करे काबिले कबूल नहीं है, कुरान ने बताया हुआ ढकोसले हैं जो लोगों ने बनाए हुए, अल्लाह की नाफरमानियां कर रहे हैं। अगर कोई दिल से ना मानता ऊपर से कलमा पढ़ ले उस पर मुसलमान के अहकाम जारी हो जाएंगे जाहिरी तौर पर, लेकिन अल्लाह के पास
वो हुक्म जारी नहीं होगा जो लोगों के पास जारी है। तवज्जो फरमाइए, अल्लाह क़यामत के दिन उसी सफ में खड़ा करेगा जिस सफ का वो हकीकत में अंदर से था। बल्कि तुम यूं कहो, हम इस्लाम ले आए, ईमान तो अभी तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हुआ, अल्लाह ने बताया, और अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करोगे तो वो तुम्हारे आमाल में से कुछ कमी नहीं करेगा, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला रहम करने वाला है। 15, यानी तुम इताअत करो, अल्लाह तुम्हें तौफीकात दे देगा। अगर तुम बेईमान ना हुए और तुम नाफरमान ना हुए, मुनाफिक क्या करते थे, ईमान ले आए लेकिन बाद जब टाइम आता था मुश्किल का भाग जाते थे बहाने बनाकर। 15, अब यहां पे देखिए, इस किस्म के लोगों के मुकाबले में अल्लाह हकीकी मोमिन की तारीफ कर रहा है, और कुरान की तारीफ ही असल तारीफ, बाकी ढकोसले। 15, इन्नमल मोमिनून, मोमिन तो सिर्फ वो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए फिर शक ना करें, नबी है या नबी नहीं है, दीन ये शक, शक का इलाज करें लेकिन शक में पड़े ना रहें, फिर शक ना करें और अल्लाह की राह में अपने अमवाल और अपनी जानों से जिहाद करें, यही लोग सच्चे हैं अपने दावा ईमान। 16, ए रसूल कह दीजिए, क्या तुम अल्लाह को अपने दीन के बारे में बताना चाहते हो, यानी अल्लाह को नहीं पता और तुम कह रहे हो हम ईमान ले आए, अल्लाह को पता ही नहीं है, अल्लाह को समझा रहे हो, अल्लाह को पता है तुम क्या बेईमानी कर रहे हो, अंदर से कैसे हो तुम, कह दीजिए क्या तुम अल्लाह को अपनी दीनदारी की इत्तला देना चाहते हो, जबकि अल्लाह तो आसमानों और जमीन में मौजूद हर चीज से वाकिफ है और अल्लाह हर चीज का खूब इल्म रखता है। 17, ये लोग आप पर एहसान जताते हैं कि उन्होंने इस्लाम कबूल किया, ए रसूल कह दीजिए मुझ पर अपने कबूल इस्लाम का एहसान न जताओ, बल्कि अगर तुम सच कह रहे हो, सच्चे हो, तो अल्लाह का तुम पर एहसान है कि उसने तुम्हें ईमान की हिदायत दी। कितनी प्यारी बात है, जिसको वाकई ईमान की लज्जत पता चल गई है वो तो अल्लाह के शुक्र करेगा, ना कि किसी पर एहसान जताएगा, रसूलुल्लाह पर हमने जनाब इस्लाम कबूल कर लिया आप भी क्या याद करेंगे, हमने क्या बड़ा काम कर दिया, आप एहसान कर लिया। जिसका ईमान हकीकी होता है वो तो अल्लाह के शुक्र करता फिरता है कि तूने किस गंदगी से निकाल कर किस नेमत पे मुझे तूने डाल दिया ए अल्लाह, ना कि ईमान का एहसान जता। लिहाजा जो नेकियां करके एहसान जताते हैं उनके जरासीम भी यही होते हैं, और मैंने इतना तेरी मदद की थी तू ये कर रहा है। 18, बेशक अल्लाह आसमानों और जमीन की पोशीदा बातों को जानता है, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उस पर खूब निगाह रखने वाला है। सूरह काफ, बनाम खुदाए रहमान रहीम, काफ कसम है शान वाले कुरान की। 2, बल्कि उन्हें इस बात पर ताज्जुब हुआ है, यानी बजाय ये कि इस शान वाले, इस हिकमत वाले, इस अजीम कुरान की बातों में गौर व फिक्र करते और अकलें उनको गवाही देती हक के और वो ईमान ले आते, बजाय ये आकिलाना रविश इख्तियार करने के, बल्कि उन्हें इस बात पर ताज्जुब हुआ है कि खुद उन्हीं में से एक खबरदार करने वाला आ गया, हम जैसा बशर कैसे आ गया। कुरान कह रहा है उन्हें इस बात पर ताज्जुब है कि खुद उन्हीं में से एक खबरदार करने वाला उनके पास आया, तो काफिर कहने लगे ये तो बड़ी अजीब बात है, ऐसे तो हमने कभी नहीं देखा, ऐसे तो हमने, ये तो नहीं होना चाहिए था। 3, फिर दूसरी अजीब बात क्या इनके लिए, क्या जब हम मर के मट्टी हो जाएंगे, ये तो बहुत ही बईद बात है, ये तो हो ही नहीं सकता, ये बातें कुफार की। 4, अब अल्लाह कह रहे अच्छा अब जरा अपने आस पास गौर करो, ये चीजें, ये कायनात तुम्हें गवाही देगी अगर गौर करोगे कि ये सब हो सकता है, तुम दोबारा उठाए जाओगे। 4, जमीन उनमें से जो कुछ कम करती है उसका हमें इल्म है, इंसान के बदन में सेल्स, खुलिए लाखों करोड़ों की तादाद में हर रोज मरते हैं, नए खुलिए बनते हैं और वो चले जाते हैं, जमीन का हिस्सा बन जाते हैं, मरने के बाद इंसान का बदन जमीन का हिस्सा बन जाएगा। अल्लाह ताला कह रहा है मेरा रिकॉर्ड कीपिंग सिस्टम इतना मजबूत है कि जो कुछ जमीन तुम्हारे अंदर से काम कर रही है सब मुझे पता है, और मैं जब चाहूं तुम्हें दोबारा इसी तरह बना दूंगा, और हमारे पास महफूज रखने वाली किताब है। 5,
बल्कि तुम्हारा मर्ज और है। तुम्हारा मर्ज यह है कि जब हक उनके पास आया तो उन्होंने झुटला दिया। तुम हक को झुटलाने वाले हर धर्म हो, लिहाजा अब वो एक उलझन में मुबतला है। गौर कीजिएगा, इंसान अगर हक को ना माने उसका मसला कभी हल, उसकी टेंशन कभी खत्म नहीं होगी। टेंशन तभी खत्म होती है जब हक को तस्लीम कर लिया जाए, वरना वो बहाने घड़ता है, सब कुछ करता है, परेशानी में ही रहता है। बल्कि इन्होंने हक को झुटला दिया, लिहाजा अब वो एक उलझन में मुबतला है। छे, क्या इन लोगों ने अपने ऊपर आसमान की तरफ नहीं देखा कि हमने किस तरह उसे बनाया है और मुजयन किया है, और उसमें कोई शगाफ भी नहीं है। अब इस शगाफ से मुराद बहुत सारी आभास है इसमें, कि किस तरह ये, मसलन एक बात अर्ज कर दूं कि ये जो एटमॉस्फेयर है जमीन का जिसमें हवा फैली हमारे गिर्द, इसको अल्लाह ने ऐसा बनाया है कि सूरज की रोशनी जब आती है उसके अंदर बहुत सारी जहरीली शुआएं भी होती हैं। ये जो अल्लाह ने ऊपर छत बनाई है ये उनको रोक लेती है, और सिर्फ फायदेमंद रोशनी जो है वो नीचे आने देती है। एक ये मिसाल दी जा सकती है और बहुत कुछ और जमीन को हमने फैलाया और उसमें हमने पहाड़ डाल दिए और उसमें हर किस्म के खुशनुमा जोड़े उगाए। आठ, ताकि अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले बंदे के लिए बीनाई और नसीहत बन जाए। वो जब इन चीजों को देखता है कहता है सुभान अल्लाह, क्या जात है वो जिसने ये निजाम बनाया है। लेकिन हर धर्म के लिए नहीं, रुजू करने वाले के लिए। नौ, और हमने आसमान से बाबरकत पानी नाजिल किया जिससे हमने बागात और काटे जाने वाले दाने उगाए। अभी अभी आपने गंदम कटती हुई देखी, गल्ले मुराद है। दस, और खजूर के बुलंद बाला दरख्त पैदा किए जिन्हें तह ब तह खोशे लगे होते हैं। 11, ये बंदों की रोजी के लिए और हमने इसी से मुर्दा जमीन को जिंदा किया पानी से, और निकलना भी इसी तरह होगा, यानी तुम्हारा कब्रों से निकलना भी इसी तरह होगा। 12, इनसे पहले नूह की कौम और असहाब रस और समूद ने झुटला दिया। मक्का वालों से कहा जा रहा है, असहाब रस के बारे में बहुत वाजे नहीं है, लेकिन बिलाखिर कुरान बता रहा है ये कैसी कौम थी कि जो जिनकी तरफ नबी आया, नाफरमानी की, इन पर भी अजाब आया, और अलज़ाहिर उस जमाने मक्का के लोगों को इसका पता था लेकिन हम तक इनके बारे में प्रॉपर खबर नहीं पहुंची। 13, और आद और फिरौन और बिरादरान लूत ने भी, ये बिरादरान लूत क्यों कहा गया, इसलिए कि अल्लाह ताला नबियों को अपनी कौम का भाई कहता है उसके खलूस की वजह से। 14, और ऐका वाले वही मदियन और तुब्बा की कौम ने भी, तुब्बा का जिक्र भी कल गुजरा था, सब ने रसूलों को झुटलाया तो मेरा अजाब लाजिम हो गया। 15, क्या हम पहली बार की तखलीक से आजिज आ गए। अल्लाह सवाल कर, जो तुम कह रहे हो दोबारा जिंदा नहीं कर सकते, बल्कि ये लोग नई तखलीक के बारे में शक में पड़े हुए, झुटला रहे हैं उसको, हम आजिज नहीं आए। अब अल्लाह अपनी इंसान के साथ कैसे इंसान को जानता है उसकी तरफ इशारा फरमा रहा है, और उसके बाद कयामत। और बेशक इंसान को हमने खल्क किया और हम उन वसवसों को जानते हैं जो उसके नफ्स के अंदर उठते हैं, और हम उसकी रगे गर्दन से भी, रगे जान से भी ज्यादा इंसान के करीब है। तुझसे भी करीब हूं तेरे, तुझे भी अपना इतना नहीं पता जितना मुझ अल्लाह को पता है तेरा। जो तेरे अंदर वसवसा उठता है, जब वो उठने लगता है मुझे उस वक्त पता लग जाता है। ये अल्लाह ताला अपने इल्म की गहराई बता रहे। अब ये तो खुद अल्लाह को पता है, और एक अल्लाह ने निजाम बनाया हुआ फरिश्तों का जो नोट करते रहते हैं। 17, जिस वक्त वसूल करने वाले दो, यानी फरिश्ते, उसके दाएं और बाएं तरफ बैठे वसूल करते रहते हैं, यानी आमाल को लिखते रहते हैं, वसूल करते रहते हैं। 18, कोई बात जुबान से नहीं निकालता मगर यह कि उसके पास एक निगरान तैयार होता है। अच्छी बात है तो यह लिख लेता है, बुरी बात है तो यह लिख लेता है, कोई बात भी ऐसी नहीं जो नोट ना की जा रही। 19, और मौत की बेहोशी हकीकत बनकर आ गई। ये कुरान का अंदाज है, मुस्तकबिल में होने वाली चीज को ऐसे बयान करता है, वो चीज जिसमें लोग शक कर रहे हैं, ऐसे बयान करता है जैसे हो गई। ये बलागत का एक अंदाज है।
यानी इतनी यकीनी है जैसे अभी इस वक्त हो रही है। यानी तुम फर्ज करो कि तुम्हारी मौत आ गई है, कैसा लगेगा तुम्हें? क्या अपनी इस्लाह करना चाहोगे? अब करो। और मौत की गशी हकीकत बनकर आ गई, ये वही चीज है जिससे तू भागा करता था, तू मरना नहीं चाहता था। 20, और अब क्यामत का तज़किरा, और सूर में फूंक मार दी गई तो कहा जाएगा ये वही दिन है जिसका खौफ दिलाया गया था। 21, और हर शख्स एक हांकने वाले और एक गवाही देने वाले के साथ आएगा। दो फरिश्ते होंगे, एक उसे हांक रहा होगा मैदान हशर की तरफ जहां उसको खड़ा करना है, और दूसरा उसके अमाल नामे के साथ गवाही देने के लिए साथ होगा। 22, अब उससे कहा जा रहा है बेशक तू इस चीज से गाफिल था, चुनाचे हमने तेरा पर्दा आज हटा दिया, आज तेरी निगाह बड़ी तेज है, आज तुझे सारे शक तेरे दूर हो जाएंगे। 23, और उसका हम नशीन वो फरिश्ता कहेगा जो मेरे सपुर्द था वो हाजिर है, यानी इसको अब अजाब दो ये तैयार है। या वो कहेगा कि ये अमाल नामा है मेरे पास तैयार इसका जो इसने हरकतें दुनिया में की है। 24, हुक्म गोया दिया जाएगा तुम दोनों हर इनाद रखने वाले बहुत ज्यादा इनकार करने वाले को जहन्नम में डाल दो, यानी हक के साथ इनाद रखता था, दुश्मन हक था। 25, उसकी और सिफात, खैर को रोकने वाले, कोई अच्छा काम करने भी लगा उसे भी नहीं कर रहे, कहते ना करो, दीन के फैलने में रुकावट बनने वाले, खैर को रोकने वाले, हद से तजावुज करने वाले, शक को शुबे में रहने वाले, सिफात बता रहा है अल्लाह जिनको जहन्नम में डाला जाएगा उन। 26, जो अल्लाह के साथ दूसरे किसी दूसरे को माबूद बनाता था, बस तुम दोनों इसे सख्त अजाब में डाल दो, इसको उठा के फेंको। 27, उसका हम नशीन, अब ये हम नशीन उसका या तो गंदा साथी दुनिया का या शैतान जो उसके साथ साथ हुआ करता था, वो कहेगा ए हमारे रब मैंने इसे गुमराह नहीं किया था बल्कि ये खुद गुमराही में दूर तक चला गया था। गंदे दोस्त बरात करेंगे क्यामत के दिन, कहेंगे इसका कसूर है, या अल्लाह मेरा कोई कसूर नहीं। अल्लाह क्या फरमाएगा? अल्लाह कहेगा, अल्लाह फरमाएगा मेरे सामने झगड़ा ना करो, मैंने तुम्हें पहले ही बुरे अंजाम से खबरदार कर दिया था। ये कुरान जैसे कि सूरह के आखिर में भी आ जाएगा, मैंने तुम्हें पहले ही खबरदार कर दिया था, अब यहां पर लड़ो नहीं, जहन्नम में तुम्हें जाना। 29, क्यों ना लड़ो मेरे पास, मेरे यहां बात बदलती नहीं है, जो करना था दुनिया में करना था, अब फैसला नहीं बदलेगा, मेरे यहां बात बदलती नहीं है, और न ही मैं अपने बंदों पर जुल्म करने वाला हूं, जो मेरा कानून है उसी के मुताबिक तुम्हारे साथ सलूक किया जाएगा। 30, जिस दिन हम जहन्नम से पूछेंगे क्या तू भर गई, और वो कहेगी क्या मजीद भी है, जैसे हर चीज शऊर रखती है, कुरान ने कहा दुनिया बोलेगी गोया जहन्नम भी कहेगी, अगर और है ए अल्लाह तेरे नाफरमान तो उनको भी डाल दे मेरे अंदर, यानी गोया जहन्नम शौकीन है अल्लाह के नाफरमानों को सजा देने की। अब जन्नत का तज़किरा, 31, और जन्नत परहेजगारों के लिए करीब कर दी जाएगी और वो दूर न रहेगी, दूर नहीं होगी। 32, ये वही है जिसका तुमसे वादा किया जाता था। अब इसको आप तसव्वुर करें, जब मोमिनों से ये कहा जा रहा होगा जन्नत उनके सामने ला दी जाएगी, ये वही है जिसका तुमसे वादा किया जाता था, हर उस शख्स के लिए जो तौबा करने वाला, हिफाजत करने वाला, यानी अपने आप की गुनाहों से हिफाजत कर, ये मिजाज था ना कि आदि गुनाहों की आदतें उसको पड़ी हुई, हिफाजत करने वाला और अगर खता हो जाए तौबा करने वाला, ये मिजाज था उसका। मिजाज देखिए अल्लाह क्या बता रहा, लिकुल अवाबिन हफीज, अवाब वही तौबा के माने पलटने वाला, और हफीज अपने आप को बचा के रखने वाला, कोई तकवा जैसा माना है इसका। 33, जो बिन देखे रहमान से डरता था और रजू करने वाला दिल लेकर आया है,
यानी उसका दिल की कैफियत के सख्त नहीं है, बल्कि वो दिल है जो थोड़ी सी भी कमी बेशी हो तो फौरन अल्लाह की तरफ पलटता था दुनिया में, वो दिल लेकर आया ये। क़यामत के दिन वही सिफात होंगी इंसान की जो दुनिया में बनाई है। ऐसा नहीं है कि दुनिया में और बनाए शख्सियत और आखिरत में और शख्सियत लेके अल्लाह के पास पेश हो। 34 उन ऐसे लोगों से क्या कहा जाएगा, तुम इस जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओ, वो हमेशा रहने का दिन होगा, कोई अब इसके बाद खौफ और गम नहीं होगा उनको। 35 वहां उनके लिए जो कुछ वो चाहेंगे हाजिर होगा और हमारे पास मजीद भी है, यानी जो तुम्हारे तसव्वुर में होगा वो भी देंगे और जो तुम्हारे तसव्वुर में भी चीजें नहीं आ सकती अल्लाह कहेगा वो भी तुम्हारे लिए मौजूद है। 36 ये नसीहतें और जन्नत जहन्नम के जिक्र के बाद अल्लाह ताला फिर खबरदार कर रहा है मक्के वालों को भी और हर कुरान पढ़ने वाले को, नाफरमानों को, हमने इनसे पहले कितनी ऐसी कौमों को हलाक किया जो इनसे ताकत में गिरफ्त पकड़ में कई ज्यादा थी, बस वो शहर ब शहर फिरे, क्या कोई जाए फरार है, यानी उन्होंने फतूहात की, बड़े बड़े काम किए, लेकिन जब अजाब आया तो बच सके, नहीं बच सके, कोई ताकत अल्लाह के मुकाबले में काम नहीं आई। 37 यह आयत तवज्जो से सुनिएगा, इसमें हर साहिब दिल के लिए, ये साहिब दिल यानी साहिब अकल, कुरान कल्ब अकल को कहते हैं, इसमें हर साहिब दिल के लिए इबरत है जो कान लगाकर सुने और उसका दिल हाजिर रहे। दो बातें हिदायत का सबब बनती है, ये अल्लाह ताला बता रहे हैं, क्या मतलब, एक तो बात जब की जा रही हो गौर से सुने, ठीक है, और अंदर तवज्जो के साथ हाजिर रहे वहां। कुछ लोग होते हैं महफिल में बैठे होते हैं लेकिन ज़हनी तौर पर पता नहीं कहाँ की सैरें कर रहे होते हैं, कौन से प्लान बना रहे होते हैं, मिसाल के तौर पर आज अफ्तारी किधर करनी है और अभी आज क्या कहना है घर में, मतलब आज अफ्तारी कौन सी बनाए, ये वो, जबकि मसलन बैठा हुआ है दरस कुरान, ये नहीं, बल्कि मिसाल दे रहे हो वैसे, कान लगाए और दिल भी उसका हाजिर हो, वहीं पर मौजूद हो, उसके लिए नसीहत है इन बातों में। अल्लाह कितना ज्यादा गाइड करता है, बताता भी है, मैं तुम्हारा, तुम्हें मैंने बनाया ना, ये करोगे तो हिदायत हो जाएगी और ये नहीं करोगे तो फिर हिदायत नहीं होगी। 38 और बेशक हमने आसमानों और जमीन और जो कुछ इनके दरमियान है सबको 6 दिनों में पैदा किया और हमें कोई थकान महसूस नहीं हुई। बाइबल में है अल्लाह ने 6 दिनों में बनाया और 7वें दिन आराम किया क्योंकि अल्लाह थक गया, अल्लाह कह रहे हम नहीं थके, हम थकते ही नहीं। 39 जो बातें ये कर रहे हैं ऐ रसूल आप उस पर सब्र कर। इतनी अल्लाह ने ये बात तकरार की है, आप समझ सकते हैं कि कितनी रसूलुल्लाह को ये बदमाश मक्के के अजियत करते हैं, इंसान तसव्वुर नहीं कर सकते, और खास तौर पर वो के जो अपने शरीफ उन नफ्स होने में कमाल पर हो उसको तकलीफ बहुत होती है। आप तसव्वुर करें, आप किसी के बहुत मुखलिस हैं और वो आपसे बदतमीजी करता है, आप उसकी निजात चाहते हैं, वो गर्क होने के रास्ते पे जा रहे हैं और वो बजाय आपके खुलूस आपकी नसीहत मानने के बदतमीजी करता है। ये बात खास तौर पे वो वालदैन बड़ा समझ सकते हैं जिनकी खुदा नखास्ता औलाद नाफरमान और आवारा हो जाए, उनके दिलों पे क्या गुजरता, उनसे बढ़कर रसूलुल्लाह के दिल पे गुजरती थी रहमतुल्लिल आलमीन के दिल पर। तो अल्लाह ताला बार बार अपने रसूल से कहते हैं सब्र कर, जो आपसे कह रहे हैं आप सब्र करें, जो बातें ये कर रहे हैं करते हैं आप उस पर सब्र करें, और आप क्या करें ताकि आपको सुकून मिले कि ये अजियतें आपकी कम हो जाएं, अल्लाह का जिक्र करें। और तुलू आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब से पहले अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह की, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब,
आगाह हो जाओ, अल्लाह के जिक्र से ही दिलों को इत्मीनान मिलता है। 40, और रात के वक्त भी और सजदों के बाद भी उसकी तस्बीह करें। इससे मुराद अल जाहिर ताकीबात नमाज है कि जो नमाज के सजदों के बाद नमाज तमाम हो जाती है, तशहुद एक पड़ा होता है लेकिन रुकन वही सजदे होते हैं, उसके बाद ताकीबात नमाज और रिवायात में आए तस्बीहात हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, शिया और सुन्नी दोनों में साबित है, जो अल्लाह के रसूल ने अपनी उस अजीम बेटी को बताई थी, तोहफा दी थी, तस्बीहात ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। और सजदों के बाद भी उसकी तस्बीह करें। 41, और गौर से सुन जिस दिन पुकारने वाला करीब से पुकारेगा, यानी क़यामत की जो पुकार होगी ना कि निकल आओ सब, हर एक को यूं लगेगा मेरे पास से ही कोई बोल रहा है, अल्लाह का सिस्टम ऐसा होगा, कोई दूर से नहीं लगेगा। 42, जिस दिन लोग उस चीख को हकीकतन सुन लेंगे वही निकल पड़ने का दिन होगा, सब बड़े इतात करके बाहर निकलेंगे। 43, बेशक हम ही जिंदा करते हैं और हम ही मारते हैं और बाजगश्त भी हमारी तरफ है, ना जुटलाओ ना धोखे में रहना। 44, उस दिन जमीन उन पर से फट जाएगी, निकल आएंगे बाहर, जो जमीन के अंदर जमीन का हिस्सा बन चुकी होगी, तो ये तेजी से दौड़ेंगे, ये हश्र ये जमा कर लेना हमारे लिए यसीर आसान। 45, गौर से सुनिएगा, ए रसूल ये जो कुछ कह रहे हैं उसे हम सबसे ज्यादा जानते हैं, जो ये काफिर कह रहे हैं आपसे भी ज्यादा हम जानते हैं, सारी कायनात से ज्यादा हम जानते हैं ये क्या बोल रहे हैं और दिलों में क्या इनके है हम जानते हैं। ये भी तसल्ली का जुमला है कि जो आपका पुश्त पना है उससे कोई चीज छुपी हुई नहीं है, वो देख रहा है, वो आपके साथ है, आप चले चलते रहे अपना काम करते रहे, और आप इन पर जबरदस्ती करने वाले नहीं हैं कि आपको कोई हमने कहा जबरदस्ती इनको मुसलमान करना है कि आप परेशान हो रहे हैं ये क्यों मुसलमान नहीं हो रहे, नहीं, जो ये बातें कर रहे हैं वो भी हम बेहतर जानते हैं, और आप इन पर जबर करने वाले भी नहीं है कि जबरदस्ती करें, बस आपने क्या करना है, देखिए आप इस कुरान के जरिए उस शख्स को नसीहत करें जो हमारे अजाब का खौफ रखे, जो समझदार है, बात को गौर से सुनता है और जब उसे पता चलता है कि बड़ा अजाब है तो फिर वो मोहतात हो जाता है, जिसका मिजाज ये, उसको आप डराएं, किसके जरिए डराएं, कुरान के जरिए। नहजुल बलागा का खुतबा 145 है या 147, अभी हम नहजुल बलागा के दरसों का भी सिलसिला चला हुआ है, वो इसी खुतबे पर हम बात कर रहे थे, उसमें मौला फरमाते हैं अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया, भेजा ताकि वो अल्लाह के बंदों को बुतों की इबादत से निकाल कर अल्लाह की इबादत की तरफ लाएं और शैतान की इताअत से निकाल कर अल्लाह की इताअत में लेकर आए, बिकुरआनिन कद बय्यनहु व अहकमा, एक ऐसे कुरान के जरिए ये काम करें जिसको अल्लाह ने वाज़ह कर दिया और मुहकम कर दिया उसकी बात को। मौला अल्लाह भी अपने कुरान की तारीफ करता है, रसूलुल्लाह भी और मौला अली भी, लेकिन अफसोस के इनके मानने वाले फिर भी कुरान से दूर कैसे, अफसोस किसने तरबियत की है पता नहीं। बस आप इस कुरान के जरिए उस शख्स को नसीहत करें जो हमारे अजाब का खौफ रखता है। सूरह दारियात, दारियात यानी वो हवाएं कि जो जमीन से गर्दोगुबार भी और पानी भी मसलन ऊपर उठाती हैं और उसके बाद तूफान भी आते हैं, बादल बनते हैं, बारिशें बरसती हैं, जारियात का बुनियादी माना यह है। बनाम खुदाए रहमान रहीम, कसम है बिखेर कर उड़ाने वालियों की, यानी हवाएं, फिर बोझ उठाकर चलने वालियों की, यानी वही हवाएं फिर बादल बनाती हैं और उनको लेकर चलती हैं, फिर सबक रफ्तारी से चलने वाली वो चलती हैं जहां तकसीम करना है उस बारिश को लेकर चलती हैं। 4, फिर उमूर को तकसीम करने वाली हूं, ये वो पूरा प्रोसेस बताया है, जमीन से उठना
फिर चलना, बोझ उठाकर और फिर तकसीम कर देना अल्लाह की उस रहमत को कि जो हम देखते हैं। ये कसम क्यों है? अल्लाह कह रहा है ये सारा निजाम गवाह है। 5, जिस बात का तुमसे वादा किया जाता है वो यकीनन सच है। देखो तो सही इस निजाम के हुस्न को, इस प्रोसेस को कैसे हो रहा है। तो ये तुम्हारा भी दोबारा उठना, क्यामत का वादा भी बरहक है। जिसने ये निजाम बनाया वो भी करेगा। 6, और जजा जरूर वाके होगी। 7, कसम है रास्तों वाले आसमान की। अब इन रास्तों से बहुत कुछ मुराद लिया जा सकता है, फरिश्तों के नुजूल के रास्ते और दीगर चीजें जो इंसान के आमाल लेकर जाते हैं, आसमान से जो अहकामात उतरते हैं। कसम है राहों वाले आसमान की। इसमें यह भी इशारा है कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे जाने के लिए भी रास्ते रखे हैं, रास्ते हैं उन तक पहुंच सको। जैसा कि इंसान कोशिश भी कर रहा है बुलंदियों की तरफ जाने का। कसम है रास्तों वाले आसमान की। 8, तुम लोग यकीनन मुतजाद बातों में पड़े हुए, इख्तलाफ ही करते रह रहे अल्लाह के बारे में। कभी कोई इख्तलाफ करते हो, कभी कोई इख्तलाफ करते हो। इससे यानी इस कुरान से वही बरगश्ता होता है जिससे बरगश्ता कर दिया गया हो। अब इसका माना क्या है? इस कुरान से कौन दूर होता है जिसे दूर कर दिया गया हो? कानून वही है, यानी खराबी इसकी अपनी है। हक को बजाय गौर व फिक्र करे, हट धर्मी पे है। तो अब इससे बरगश्ता ये जो हो रहा है ये अल्लाह के कानून की जद में आके हो रहा है, क्योंकि इसका मिजाज, उसका रिजल्ट यही है। यानी इसी मिजाज का बंदा कुरान से बरगश्ता होता है। अल्लाह का कानून यही है और वो मिजाज अब आगे मजीद वजाहत अल्लाह ताला फरमा रहा है आयत नंबर 10 में। बेबुनियाद अंदाजे लगाने वाले मारे गए। कुतिल अल खर्रासून। खर्रास किसे कहते हैं? जो बगैर ठोस बुनियाद के अंदाजों पे बातें करते, झूठे अंदाजे लगाते हैं। लोगों को मक्कार होता है, लोग समझते हैं बड़ा पढ़ा लिखा, लेकिन गुमानों पर और वो भी गलत बुनियादों पर गुमान वो करते। कुतिल अल खर्रासून कौन है? जो कुरान के मुकाबले में नजरियात ला रहे, क्योंकि ऊपर बात ही हो रही इस कुरान से वही बरगश्ता होता है जिसे बरगश्ता कर दिया जाए। यही खर्रास है कुरान के बारे में, कुरान की बातों के मुकाबले में पता नहीं कहां कहां से दलीलें घड़ के अंदाजे करके ले आता है। बेबुनियाद बातें करने वाले मारे जाएं। 11, जो जहालत की वजह से गफलत में पड़े हुए। 12, पूछते हैं जजा का दिन कब आएगा, ये वही जुटलाने वाला सवाल। 13, जिस दिन ये लोग आग पर तपाए जाएंगे, अल्लाह का जवाब। 14, अपने फितने को चखो, यानी जो तुमने वहां फितना अपने लिए पैदा कर लिया था अब चखो, ये वही है जिसकी तुम्हें जल्दी थी। अब तुम्हें जल्दी नहीं होगी, अब तुम्हें भागने की जल्दी होगी लेकिन भागने कोई नहीं देगा। 15, बेशक अहले तकवा जन्नतों में और चश्मों में होंगे, यानी नेमतों में। 16, उनके रब ने जो कुछ उन्हें दिया है उसे वसूल कर रहे हैं। आपने कभी देखा है कि मसलन एथलेटिक्स वगैरह स्पोर्ट्स के मुकाबले एथलेटिक्स के होते हैं ना, तो बास ऐसे स्पोर्ट्समैन होते हैं जिनके बहुत सारे मुकाबले जीते होते हैं, जिन्होंने अभी एक मेडल लेके आता है फिर अनाउंस होता है ये भी इन्होंने ये मेडल भी है, फिर वो लेके आता है फिर दोबारा अनाउंस होता है ये मेडल भी है। इससे आप तसव्वुर कर सकते हैं जो अल्लाह ने दिया होगा वसूल कर रहे हो। ये जो काम किया था ये जजा है, ये जो काम किया था ये जजा है, वहां सब्र किया था वहां डट गया था, ये तकलीफ बर्दाश्त की अल्लाह के हर एक के बदले में, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा हुआ है मिसकाल ज़र्रतिन खैर भी देखेगा, राई बराबर भी जो खैर की होगी वो भी अल्लाह देखेगा, कितना कुछ वसूल करेगा। उनके रब ने जो कुछ उन्हें दिया उसे वसूल कर रहे होंगे, फरिश्ते ला ला के दे रहे होंगे, ये भी आपका ये भी आपका। वो यकीनन इससे पहले, यानी ये क्यों मिल रहा है उनको, आप गौर कीजिए उनकी दुनिया में क्या सिफात थी, अल्लाह वो बता रहे ना कि डकोसलों वाली बात।
इससे पहले ये लोग मुहसिनीन में से थे, अच्छे काम करने वाले थे। 17 वो रात को कम सोया करते थे। आपको ये ना कहे हम भी रात को कम सोते हैं, ये मुराद इबादत के लिए उठा करते थे, यानी ज्यादा नींद नहीं की करते थे, रात का एक हिस्सा इबादत किया करते थे और सहर के औकात में इस्तिगफार किया करते। ये ऐसे लोग थे और उनके, और ये आपको अर्ज करूं कि ये जो तहज्जुद है ना, इसका लफ्जी माना ये सोते हुए उठ जाना, आराम करते हुए उठ जाना, ना ये कि जागते ही रहना। तवज्जो फरमा रहे, खुद तहज्जुद के माना में बात वाजे है। तहज्जुद यानी कोई इंसान सोया हुआ हो, अपने आराम को कुर्बान करके उठ के खड़ा हो जाए, इसलिए नमाज शब को तहज्जुद कहते हैं, कि जो मसलन सहर से पहले उसका फजीलत का वक्त वही बताया गया। और सहर के औकात में इस्तिगफार करते थे। 19 ये देखिए, और उनके अमवाल में सवाल करने वाले और महरूम के लिए हक के मालूम था, उनका हक था, आगे आएगा हक के मालूम। यानी ये ऐसे लोग थे कि जिनको अल्लाह ने जो रिस्क दिया हुआ था उसमें से एक फिक्स हिस्सा ये उनको के जो मांगते हैं, और उनको भी जो मांगते नहीं है अपनी इज्जत नफ्स की वजह से, ये उनसे बाखबर गोया के रहते थे और उनको दिया करते थे। अल्लाह के साथ कमिटमेंट थी इनकी, ऐसा नहीं कि खुद खाई जा रहे हैं और पता ही नहीं। और इनके अमवाल में साइल यानी मांगने वाला, सवाल करने वाला और महरूम के लिए हक होता था। 20 अब फिर दावत फिक्र दी जा रही है। और जमीन में अहले यकीन के लिए निशानियां हैं। 21 और खुद तुम्हारी जात के अंदर भी, तो क्या तुम देखते नहीं हो तुम्हारे अंदर कैसे निजाम चल रहा है तुम्हारे बदन का, और जमीन में क्या क्या निजाम चल रहे हैं। 22 और तुम्हारी रोजी आसमान में है, और वो भी जिसका तुमसे वादा किया जाता है, यानी रिज्क आसमान से नाजिल होता है और वो भी जिसका तुमसे वादा किया जा रहा है, जन्नत भी जहन्नम भी। 23 बस आसमान और जमीन के रब की कसम, यानी ये सारा निजाम गवाही दे रहा है, रब इसकी कसम खा रहा है यानी इस निजाम को गवाह बना रहा है, क्या यकीनन वो इसी तरह बरहक है जिस तरह तुम बातें कर रहे हो, मैं बोल रहा हूं आप सुन रहे हैं, कोई शक की बात तो नहीं है कि ये हो रहा है। अल्लाह ताला कह रहा है जिस तरह तुम बातें करते हो आपस में, इसी तरह इस आसमान और जमीन के रब की कसम वो बरहक है। अब यहां पर फिर मैं इशारा कर दूं कि कुछ शैतान के चेले इस जैसी आयत में क्या कहते हैं, ये कौन सा रब है जिसकी अल्लाह भी कसम खा रहा है, बस मौला अली रब है। दादा कीजिए, अभी अल्लाह कह रहा है ना आसमानों और जमीन के रब की कसम, अब जाए अवाम ना समझ को क्या कहते हैं, कसम खाने वाला कौन है, अल्लाह है ना कुरान में, अल्लाह कह रहा है मुझे आसमानों और जमीन के रब की कसम, ये कौन सा रब है, और लोग उठ के जनाब अली रब के नारे मारे जाते हैं। लिहाजा वो लोग भी जो लफ्ज़ रब के इस्तेमाल की तावीलें करके लोगों को गोलियां दे रहे हैं, लोगों को बताएं कि ये मुराद नहीं है, चूंकि बेचारी अवाम, चूंकि इन्होंने कुरान नहीं पढ़ा, नहीं संजीदा लिया दीन को, ये रब से वही समझने शुरू हो जाते हैं और बेचारे गफलत में शिर्क की वादियों में निकल जाते हैं। लिहाजा बोलने वालों को होश व हवास से बोलना चाहिए और हर बात वाज़े करनी चाहिए, ताकि क़यामत के दिन दूसरों को मुशरिक बनाने वालों की फहरिस्त में उनके गुनाह में भी ना धर लिए जाएं और लटकाए जाएं। 24 यहां से हजरत इब्राहिम का किस्सा जो गुजर चुका दोबारा शुरू हो रहा है। क्या आपके पास इब्राहिम के मुअज्जज़ मेहमानों की खबर हिकायत पहुंची है। 25 जब वो उनके यहां आए तो कहने लगे सलाम हो, इब्राहिम ने कहा सलाम हो, जवाब दिया अजनबी लोग थे, यानी हजरत इब्राहिम ने पहचाना नहीं उनको, अजनबी लग रहे थे। 26 फिर वो खामोशी से अपने घर वालों के पास गए और एक मोटा बछड़ा ले आए,
उनको खिलाने के लिए। 27, फिर उसे उनके सामने रखा, कहा आप खाते क्यों नहीं। अब जब वो खा नहीं रहे थे, इससे हजरत इब्राहिम को खौफ महसूस हुआ कि इनकी नियत ठीक नहीं है। 28, फिर इब्राहिम ने उनसे खौफ महसूस किया, कहने लगे, फरिश्ते कहने लगे, खौफ न कीजिए और उन्हें एक दाना इल्म वाले लड़के की खुशखबरी दी। 29, तो उनकी जौजा चिल्लाती हुई आई और अपने मुंह को पीटने लगी और बोली, मैं तो एक बुढ़िया और बांझ हूं। यानी उन्हें इस बात पर गोया कि ये ताज्जुब से उनकी हालत ऐसी होगी, जैसे सुना जोर से कहा यह कैसे हो सकता है, और उस हालत में अपने गोया के मुंह पर पीटा भी। 30, उन्होंने फरिश्तों ने कहा तुम्हारे परवरदिगार ने इसी तरह फरमाया है, वो यकीनन हिकमत वाला खूब जानने वाला है, तुम्हें ये औलाद होगी, अल्लाह ताला जब चाहे बेमौसम फल उगा दे और बुढ़ापे में औलाद अता फरमा दे। यहां पर खत उस्मान ताहा के मुताबिक जो है 26वां जो खत्म हुआ, 27वां यहां से शुरू हो रहा है। आप तवज्जो फरमा ले, मैं कर दूं ताकि सुनने वाले भी सुन लें जो ये YouTube Facebook के जरिए सुन रहे हैं, कि हम इंशाल्लाह इसी जो हमारा YouTube चैनल है उस पर 8:30 से 9:15 बजे नेजुल बलागा के दुरूस चल रहे थे। तो जितना हम कुरान पढ़ सके इस दर्स में वो हम यहाँ पढ़ देंगे, और बाकी के जो दुरूस हैं इंशाल्लाह वो इसी YouTube चैनल के जरिए जो बच जाएगा कुरान हम ख़त्म करेंगे। हो सकता है हमें ईद से बाद 1-2 या 3 दिन और लग जाए। हम इंशाल्लाह खुदा ने ज़िंदगी दी और मोहलत दी तो इस कुरान मजीद को इस कामिल करेंगे इंशाल्लाह, और वो उसी हमारे YouTube चैनल और Facebook पेज पर इंशाल्लाह मिल जाए करेगा आपको देखने के लिए। और जो दोस्त YouTube Facebook यूज़ करते हैं उसके नीचे कमेंट्स में अगर वो देखेंगे तो एक नंबर दिया जाता है WhatsApp का, कि जिसके ज़रिए वो हमसे रब्ता करके WhatsApp ग्रुप में भी शामिल हो सकते हैं, कि जहाँ पर तमाम अनाउंसमेंट्स, बाद वाला भी जो हमारा प्रोग्राम रहेगा इंशाल्लाह मुख्तलिफ दुरूस, पूरा साल खुदा ने मोहलत दी और जब तक मोहलत है और फुर्सत है तो ये जारी रहा करेंगे। तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन करने के ज़रिए और हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल वगैरह के ज़रिए से इंशाल्लाह इन दुरूस से, जो बुनियादी तौर पर कुरान मजीद और हदीस पर मबनी दुरूस है, यानी हमारा जो अंदाज होगा दरसों का वो मसलन हम कुरान पढ़ेंगे आपको बताएंगे, नेजुल बलागा पढ़ेंगे आपको बताएंगे, और इरादा खुदा ने तौफीक दी मसलन उसूल काफी अहदीस पढ़ेंगे आपको बताएंगे, ताकि वो जो अल्लाह रसूल और अहले बैत ने फरमाया वो पहुंचे अपने नुक्ते, और वो जो एक खास अंदाज बन गया अल्लाह ताला उस अंदाज के शर से हमें निजात दे और सीखने सिखाने वाला तालीमी इल्मी माहौल पैदा करने की अपनी महफिल में और दीन सीखने के सही तरीका अपनाने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह इन बातों को ज़हन नशीन फरमा लेंगे। आयत नंबर 31 सूरह ज़ारियात खत उस्मान ताह के मुताबिक 27वें जुज का यहां से आगाज हो रहा है। इब्राहिम ने कहा ए अल्लाह के भेजे हुए फरिश्तों, आपकी असल मुहिम क्या है, आप आए किस लिए। हजरत इब्राहिम को लग गया कि ये कौम लूत को अजाब देने के लिए आए, कौम लूत की उस कौम की तरफ हजरत इब्राहिम ने हजरत लूत को जो इनके भतीजे थे खुद भेजा था कि वहां जाके आप तबलीग करो, और वो फिर वहीं पर रहना शुरू हो गए थे। 32, उन्होंने कहा हम एक मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए हैं ताकि उन पर मट्टी के कंकर बरसाएं। 34, जो हद से तजावुज करने वालों के लिए आपके रब की तरफ से निशान ज़दा है, यानी अल्लाह का सिस्टम इतना एक्यूरेट है, गाइडेड मिसाइल जैसे आज हम कहते हैं, कि हर पत्थर पर लगा हुआ किसको हलाक करना है तूने जाकर। अल्लाह का कोई काम बेहिसाब किताब नहीं होता, ये इसकी तरफ इशारा कर रहा है, अलामतें लगी हुई हैं किस पत्थर ने क्या काम करना। 35, बस
वहां मौजूद मोमिनों को हमने निकाल लिया, वहां हमने तो वहां हमने एक घर के अलावा मुस्लिमीन का घर ही नहीं पाया, सब सरकशीन के घर थे। एक घर हजरत लूत का, उसमें भी एक बीवी वो बेईमान की 37। और दर्दनाक अजाब से खौफ रखने वालों के लिए हमने वहां निशानी छोड़ दी, कौम लूत को इबरत बना दिया था कयामत जो डरने वाले हैं। 38। और मूसा में भी, यानी मूसा के किस्से में भी, जब हमने उन्हें वाज़े दलील के साथ फिरौन की तरफ भेजा, 39, तो उसने अपनी ताकत के भरोसे पर मुंह फेर लिया और बोला जादूगर है या दीवाना है, इतने बड़े ताकतवर बंदे के सामने ऐसी बातें कर रहे, पागल है या जादूगर है, जादू के जरिए कुछ करना चाहता है। 40, तो हमने उसे और उसके लश्कर को गिरफ्त में लिया और उन्हें दरिया में फेंक दिया और वो लाए के मलामत था। ये जो है ना फनबदनाहुम, नबदा ये सिर्फ फेंकना नहीं होता, अरबी के अल्फाज जब किसी चीज को ऐसे फेंका जाए जैसे वो अहम ही नहीं है, गैर अहम समझ के फेंकने को नबदा कहते हैं। हमने ऐसे फेंका जैसे चीज ही कोई नहीं थी, वो अपने आप को कुछ समझता था। और अल्लाह आप देख लें बड़े बड़े इकतदार वालों का अंजाम कैसे करते, कभी अस्पतालों के बिस्तरों पर एड़ियां रगड़ते हैं, आखिरी उम्र में पहुंच के हत्ता के अपने पेशाब पर कंट्रोल नहीं रह जाते, एक जमाने में जो अकड़ रहा होता था, बड़ी नरम लहजा उसका हो जाता है, ये करा दो ये करा दो, ज़ईफ हो जाता। अल्लाह ताला ने फरमाया चुनाचे हमने उसे और उसके लश्कर को गिरफ्त में लिया और उन्हें दरिया में फेंक दिया और वो लायक मलामत था, हर मुतकब्बिर लायक मलामत। 41, और आद में भी जब हमने उन पर रीह अकीम, अकीम कहते हैं बांझ को, और यह मुराद ये है कि जब जहां से गुजर जाए कुछ छोड़े ही ना, बांझ औरत किसे कहते हैं जो बच्चा नहीं जिसका पैदा होता, बांझ हवा क्या मतलब, यानी जहां से गुजरे मिटा के रख दे नस्लों को, खराब कर दे। इन्होंने तर्जमा किया है ना मुबारक आंधी भेजी। 42, वो जिस चीज पर गुजरती उसे बोसीदा करके छोड़ती थी, पाउडर बना के खसो खाशाक बना के छोड़ देती। कौम में आद जो इतने बड़े बड़े शहर बनाए थे पाउडर बन गए, रेजा रेजा होके रह गए। 43, और समूद में भी जब उनसे कहा गया एक वक्त मुअय्यन तक जिंदगी के मजे ले लो, 44, मगर उन्होंने अपने रब के हुक्म से सरताबी की तो कड़क ने उन्हें गिरफ्त में ले लिया और वो देखते ही रह गए कि हमारे साथ हो क्या गया, चाहे पता ही नहीं चला उन्हें। फिर वो ना तो उठ ही सके और ना कोई बदला ले सके, पहले बड़े बदले लिया करते थे, बड़े जबरदस्त, लेकिन जब वो गिरी उन पर उठने की मोहलत भी ना मिली बैठे हुए कि अपने असले लेते और कोई अल्लाह से मुकाबले करते, और ना ही वो बदला ले सके। 46, और इससे पहले नूह की कौम, यकीनन वो फासिक कौम थी, नबी के नाफरमान फासिक। 47, और आसमान को हमने कुव्वत से बनाया, आयत में हाथों का लफ्ज आया, बेअई दिन, अब ये आयत दो भी नहीं है ज्यादा है, एक हाथ का भी जिक्र आया, दो हाथों का भी जिक्र आया, ज्यादा हाथों का भी जिक्र आया, ये कुदरत खुदा इससे मुराद है। चूंकि इंसान ज्यादा, चूंकि इंसानों से खिताब है ना, तो उन्हीं की बामुहावरा जुबान है, ठीक है ना, और ये हम अपनी दुनियावी जिंदगी में अपने आम मुआशरे में इस्तेमाल करते हैं, जैसे पहले भी मैं करता है, तू इस काम में उसका हाथ है, चाहे वो दूसरे मुल्क में बैठा हो, हाथ है यानी असल पीछे वो है, उसने ये काम करवाया, वरना अल्लाह ने कहा है अल्लाह का कोई जुज नहीं है, लैस कमिस्लिही शय, अल्लाह जब कहता है मेरी आंख तो मुराद ये आंख नहीं होती, यानी वो देखता है
उस तरह से जो तुम आंख से देखते हो वो बगैर तुम्हारी तरह की आंख के वो देखते हैं, चूंकि तुम्हारी तो आंख जा भी सकती है, कान जा भी सकता है, उसका कोई ऐसा नहीं है कि आज है तो कल ना हो। उसकी जात लैसा कमिस्लिही शय है, हर ऐब और नक्श से हमेशा से पाक था, हमेशा पाक रहेगा। और हमने आसमान को कुव्वत से बनाया और हम ही उसे वुसअत देने वाले हैं, वुसअत देते जा रहे हैं। आज साइंस ने ये फैक्ट साबित कर दिया कि जब से ये कायनात बनी है फैलती चली जा रही है, मुसलसल कहकशाओं के दरमियान के फासले बढ़ते चले जा रहे हैं। वह इन्ना लमूसिउन, और हम ही इसे वुसअतें देते चले जा रहे हैं, वुसअतें देने वाले। 48, और जमीन को हमने फर्श बनाया और हम क्या खूब बिछाने वाले। क्या तुम्हारी जिंदगी गुजारने के, क्या तुम्हारे लुत्फ लेने के क्या इंतजामात हमने जमीन में कर दिए। देख के चीजों को लुत्फ लेते हो, सुन के लुत्फ लेते हो, सूंघ के लुत्फ लेते हो, खा के लुत्फ लेते हो, कैसा बिछाया और हम क्या खूब बिछाने वाले हैं। 49, और हर चीज के हमने जोड़े बनाए शायद कि तुम नसीहत हासिल करो। 50, बस अल्लाह की तरफ फरार करो, अल्लाह से फरार ना करो। फिर्रू इलल्लाह, जिसने तुम्हें ये सब कुछ बना दिया है वो तुम्हें कह रहा है मेरे पास और भी बहुत कुछ है, बस शैतान से भागो, अल्लाह की तरफ फरार करो। फरार इंसान कैसे करता है, किसी चीज से भिदक जाता है और उस तरफ फरार करता है जहां उसे पता होता है मुझे पनाह मिलेगी। मोमिन की कैफियत ऐसी होनी चाहिए गुनाह के बारे में, फरार करो अल्लाह की तरफ, देर ना लगाओ, हलाक ना हो जाओ। तो बस तुम अल्लाह की तरफ, इन्होंने तर्जमा किया भागो, बेशक मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हें सरीह खबरदार करने वाला हूं, तंबीह करने वाला हूं। 51, और अल्लाह के साथ किसी दूसरे को माबूद न बनाना, मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हें सरीह खबरदार करने वाला हूं। 52, इसी तरह जो लोग इनसे पहले गुजरे हैं उनके पास कोई रसूल नहीं आया मगर उससे उन्होंने कहा जादूगर है या दीवाना है। ऐ रसूल, ये सिर्फ आपको नहीं कह रहे, फिरौन ने भी यही कहा था मूसा को, और जो भी रसूल आता था सरकश नाफरमान लोग कहते थे जादूगर है या दीवाना है। अब अल्लाह एक अजीब बात फरमाता है आगे, यानी एक ही तरह के जवाब देते हैं मेरे रसूलों को, ऐसे लगता है कि वो पिछले आने वालों को बता कर गए हैं कि तुम्हारे पास कोई रसूल आए, वसीयत करके गए तुमने ये बात करनी है रसूल, ऐसा लगता है। ऐसे मिलते जुलते पिछलों जैसी बातें करते हमारे रसूलों को। 53, क्या इन सब ने एक दूसरे को इस बात की वसीयत की हुई है कि जब नबी आए उसको कहना है तू जादूगर है या दीवाना है। नहीं, बल्कि ये सरकश कौम, मिजाज एक जैसे तो बातें भी एक जैसी। बड़ी अहम बात ये कुरान ने बताई हुई, मिजाज देखो बातें देखो। अल्लाह ने मिजाज बता दी, यहां से पहले पहचान लो, तवज्जो करें, कुरान से पहले पहचान लो मिजाजों को, नबियों के पीछे चलने वाले कौन से मिजाज थे, उन्हें कबूल करने वालों की क्या सिफात थी, क्यों कबूल किया, हर धर्म कौन थे, कौन सरकश थे, पहचान लो, फिर मुआशरे को देखो। हादा बसाइरो लिन्नास, ये कुरान तुम्हारे लिए बसीरते, ये तुम्हें दिखा देगा कि कौन क्या चीज है, कौन किस मकाम पर खड़ा हुआ है। मगर अफसोस के अल्लाह की जो कदर करनी चाहिए थी कदर नहीं की लोगों ने। जहां अल्लाह ने कायनात में सबसे बढ़कर बातें समझाई हुई है वहां कहते हैं समझ में नहीं आता, बल्कि वो सरकश कौम है। 54, तो ऐ रसूल आप उनसे रुख फेर लें तो आप पर कोई मलामत नहीं है। जो आपको पता चल गया हर धर्म है, आप औरों को टाइम जाया ना करें बहस करने वाले हर धर्मों के साथ, किनारा कशी इख्तियार करें तो आप पर कोई मलामत ना होगी। हिजरत कर गए, छोड़ दिया उनको उनके हाल, जहां अल्लाह के दीन को वेलकम किया लोगों ने वहां चले गए। और मक्का फतह हो गया, वतन था रसूलुल्लाह का, मक्का को दोबारा वतन नहीं बनाया, मक्का को दोबारा वतन
नहीं बना। इकबाल ने फरमाया है तर्क के वतन सुन्नत महबूब इलाही, दे तू भी नबूवत की सदाकत पे गवाही। वतन वो है जहां असल वतन वो है जहां दीन की तकवीयत, असल वतन वो। ये पाकिस्तान हमारा वतन है, इसको इस्लाम के नाम पर लिया गया था। अल्लाह हर उस शख्स को जिसने इस कौम पर मुसल्लत होकर और या उन ओहदेदारों पर जिन्होंने मुसल्लत होकर इस मुल्क पर खियानते की हैं और इस मुल्क में इस्लामी माहौल हकीकत में पैदा करने के लिए कोशिशें नहीं की और मगरबी माहौल को लाकर थोपा है इस बेहया मीडिया और इस सारे खबासत के जरिए से, तैयार हो जाओ लटकने के लिए अल्लाह की बारगाह में। वो सारे मर्द, वो सारी औरतें, वो सारे बच्चे जो हिंदुस्तान से पाकिस्तान आते आते रास्ते में ज़िबा कर दिया गया, औरतों की इज्जतें लूटी गई, तुम्हारे गिरेबान चाक करेंगे क्यामत के दिन और तुमसे कहेंगे बेईमानों, हमारे खून लगे हुए थे इस वतन के हासिल करने में और तुम खबीसों ने इसको लूटा भी और बेहयाइयां भी फैलाई तुमने, हमने तो इसको इस्लाम के लिए ये कुर्बानियां दी थी। इन बेशर्मों को अल्लाह बड़ा ठीक करने वाला है करीब, कि जिन्होंने इस वतन के साथ, कि जो पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह से खयानत की है जिन्होंने इस्लामी तालीमात की खुली नाफरमानी कौम के सामने आम कर दी इस बेहया मीडिया और इसके सामने। आप देखो औरतें किस तरह अभी भी दीन इस्लाम वाले प्रोग्राम में बैठी है, बेहया मेकअप करके बैठती है, अपने बाल सामने निकाल के बैठती है। किस कल्चर को प्रमोट कर रहे हो तुम? ये सब खयानतें, ये तुम्हारा एक जुर्म नहीं है, लाखों करोड़ों लोग जो देखकर, बच्चे बच्चियां जो इन बेहयाओं की शक्लें और इनकी हरकतें देखकर इनको फॉलो करेंगे, सब में ये बेहया भी शामिल होगी, उनको गुमराह करने में उनके बोझ उठाएंगे। और तुम जो इस मुल्क पर मुसल्लत हो और तुम्हें इस्लाम का कख नहीं पता, तुम्हें सूरह इखलास तक पढ़नी नहीं आती बेहयाओं, और तुम मुसल्लत हो इस मुल्क पर, अल्लाह तुम्हारी अनकरीब खबर लेने वाला है। तुम्हें तो कुरान की एक मुख्तसर सूरत नहीं पढ़नी आती और तुम इंटेलेक्चुअल्स के अब्बा बनकर इस मुल्क पर मुसल्लत हो गए। थोड़ा सब्र करो, अनकरीब तुम्हारी बारी आने वाली। अल्लाह ने जब फिरौन और नमरूद और शद्दाद को नहीं छोड़ा, वो तुम्हें भी नहीं छोड़ेगा। चव्वन, आप इनसे रुख फेर लें, आप पर कोई मलामत नहीं। पचपन, और नसीहत करते रहें, क्योंकि नसीहत तो मोमिनों के लिए यकीनन फायदा मंद है, मोमिनों के लिए फायदा मंद है, बदमाशों के लिए नहीं। हर धर्म जेदबाज उनको नसीहत करते हैं। और आपको मालूम होना चाहिए, हमारे आइम्मा अहले बैत अपने असहाब से कहा करते थे बाज़ औक़ात, मुझे नसीहत कर, मुझे नसीहत कर, आयात की वजह से, आयात की, चूंकि मोमिनीन के सरदार वो है और अल्लाह कह रहे हैं मोमिन को नसीहत फायदा देती है, तो वो अपने आप को उस कायदे में शामिल समझते थे। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के फरमान फरमाया करते थे अपने असहाब को, मुझे नसीहत कर, ज़क्किरनी, यही लफ्ज़ वज़क्किर फ़इन्ना ज़िक्रा तन्फ़उल मुमिनीन। छप्पन, और मैंने जिन्न और इंस को खल्क नहीं किया मगर इसलिए कि वो मेरी इबादत करें। क्या मतलब है इसका? सब कुछ छोड़ के हर वक्त नमाजें पढ़ते रहो, ये मतलब नहीं है। मैंने पैदा किया कि उनकी सारी जिंदगी ऐसी बन जाए कि उनका हर काम मेरी इबादत बन जाए। और ये इस्लाम दीन को अगर इंसान समझ जाए और उसे तस्लीम कर ले, उसका हर काम इबादत है। न फकत मस्जिद में नमाज पढ़ना, न फकत रोजा रखना, न फकत हज उमरा ज़ियारत वगैरह करना, बल्कि उसका कारोबार करना इबादत, उसका कॉलेज में पढ़ना इबादत, हर चीज इबादत है, उसका सोना इबादत, अगर उस कानून के तहत जो अल्लाह ने सजेस्ट किया। ये माने इसका, मैंने तो खल्क इसलिए किया कि तुम जहां भी खड़े हो मेरे बंदे नजर आओ, जो काम भी कर रहे हो मेरे नुमाइंदे नजर आओ, खलीफतुल्लाह नजर आओ। इसका मतलब ये नहीं हर वक्त इबादतें करते रहो, इबादत की एक रूह है। और ये जो इबादतें अल्लाह ने बनाई है जाहिरी, ये ट्रेनिंग है, तरबियत है,
ताकि बाकी जिंदगी में इसके असरात हो, वहां जाके अल्लाह भूल ना जाए हमने क्या कर दिया नमाजों का और प्रैक्टिकल लाइफ में और उसूल और कवायद जमा। ये दीन और दुनिया की तकसीम को बातिल करती है ये आयत, दीन और है दुनिया और है, ये आयत बातिल करती है। कहते तुम्हें तो खल की इसलिए किया इबादत करो, तुम कहते हो दुनिया में और मामले हैं, दीन के और मामले। 57, मैं ना उनसे कोई रोजी चाहता हूं कि वो मुझे कुछ दे, अल्लाह फरमा रहा है, और ना ही मैं ये चाहता हूं कि मुझे कुछ खिलाएं, मुझे कुछ नहीं चाहिए उनसे। क्यों? 18, यकीनन अल्लाह ही रज़ाक, राज़िक का मुबालगा, अल्लाह ही बड़ा रिज्क देने वाला और बड़ी पायदार ताकत वाला है, उसे कुछ नहीं चाहिए तुमसे कि तुम उसकी हेल्प करवा कर। लेकिन जो लोग ना माने उनके लिए क्या है, 59, बस जिन लोगों ने जुल्म किया है यानी ये बातें नहीं मानी, उनके हिस्से में वही सजाएं हैं जो उनके हम मशरब लोगों के हिस्से में आई थी, उनके मिजाज वाले फिरौन और फिरौनी और नमरूद और नमरूदी वगैरह। लिहाजा वो मुझसे जल्दी ना करें कि मैं जल्दी अजाब, जल्दी ना करो। 60, बस कुफार के लिए तबाही है उस दिन जिस दिन का उनसे वादा किया जा रहा है, उस दिन तुम्हारा तुम्हें पता चल जाएगा किस चीज की तुम जल्दी कर रहे थे। सूरह तूर, तूर वो पहाड़ है वादी सैना में जहां अल्लाह ने हजरत मूसा से कलाम किया था। बनाम खुदा रहमान रहीम, तूर की कसम यानी तूर गवाह है, गवाह है अल्लाह की रहमतों का, अल्लाह कैसे अपने पैगाम भेजता है, तूर गवाह है क्यामत आएगी, और तूर की कसम और लिखी हुई किताब की कसम एक कुशादा वर्क में और बैत मामूर की कसम, मामूर यानी आबाद, बैत मामूर रिवायात के मुताबिक आसमानों में इसी खाना काबा की बिल्कुल सीध में, खुदा बेहतर जानता है, आसमानों में एक घर है कि जहां जैसे यहां पर तवाफ होता है वहां पर मलाइक उसका तवाफ करते हैं, और बाज में के खुद इसी घर को बैत मामूर आबाद घर कहा गया, बैतुल्ला जो मक्का में है। ये एक कुशादा वर्क से क्या मुराद है, खुदा बंदे आलम अल्फाज इस दुनिया के, अब लोहे महफूज मुराद है, उम्मुल किताब मुराद है जिसका अल्लाह कुरान में अक्सर तज़किरा करता है, या कुरान मजीद मुराद है, या तौरात, बहरहाल अल्लाह की किताब मुराद है। इसमें से आप जिसको भी फर्ज करें अल्लाह फरमा रहा है वो गवाह है कि क़यामत आके रहेगी। अगर अल्लाह के पास जो किताब है वो मुराद है तो उसमें सब्त है, उसी के मुताबिक हवादिस होने हैं, क़यामत आएगी। अगर तौरात मुराद है तो भी क़यामत आएगी, अगर कुरान मुराद है तो कुरान भी गवाही देता है क़यामत आएगी। वल बैतुल मामूर, और बैत मामूर की कसम। 5, और बुलंद छत की इस आसमान, ये सब दावत फिक्र है, ये सब निजाम गवाह है, और मौजजन समंदर की, तूफानी समंदर की जिसमें बड़ी बड़ी लहरें उठती हैं और अगर वो दुनिया जमीन पे चढ़ आए तो तबाही मचा देती हैं, ये सब गवाह है किस बात का कि आपके रब का अजाब यकीनन वाके हो कर रहेगा। 8, उसे टालने वाला कोई नहीं है। 9, उस रोज आसमान बुरी तरह थरथरा जाएगा। 10, और पहाड़ पूरी तरह से हिलने चलने लगेंगे, हरकत में आ जाएंगे। 11, तो उस दिन झुटलाने वालों के लिए तबाही हलाकत हो। कौन है झुटलाने वाले? अब यहां पे तवज्जो, जो बेहूदगियों में खेल रहे हैं वो काम जो अल्लाह के पास काम आएंगे उनकी जगह और मौज मस्ती, फजूल टाइम जाया करने, फजूल मौजूदात डिस्कस करने में लगे हुए। एक है सेहतमंद तफरी, अपने कायदे जाब्ते में अल्लाह इजाजत देता है, हंसी मजाक की इजाजत है, रसूलुल्लाह के वाकयात मिलते हैं सेहतमंद मिजाह फरमाया करते थे, इस्लाम कोई खुशकी का नहीं है, लेकिन ये मुराद वो है कि जो जिनका काम ही फजूलियात, जिंदगियां अपनी उम्र जाया कर दी हैं उल्टे सीधे मौजूदात डिस्कस करके, और वो जो असल मकसद हयात है उससे ही गाफिल हो गए, जो बेहूदगियों में खेल रहे हैं। 13, उस दिन वो शिद्दत से जहन्नम की आग की तरफ धकेले जाएंगे। अब उनको
उस वक्त को उनके सामने लाकर कुरान पेश कर रहे, धक्के देकर उनको जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा। 14 कहा जाएगा ये वही आग है जिसको तुम झुटलाया करते थे। 15 क्या ये जादू है? तुम कहते थे ना कुरान को जादू है, अब बताओ ये जादू है? दोबारा उठना जादू है? क्या ये जादू है या तुम्हें नजर नहीं आता था? अब तुम्हारे सामने आ गया। 16 अब इसमें झुलसो जलो तो सब्र करो या सब्र ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हें, तुम्हें तो बहरहाल तुम्हारे आमाल की जजा दी जाएगी। 17 अब जन्नत वालों का, तकवा वालों का तज़किरा, बेशक अहले तकवा जन्नतों में और नेमतों में होंगे, उनके रब ने जो कुछ उन्हें अता किया है उस पर खुश, और उनका परवरदिगार उन्हें अजाब जहन्नम से बचा लेगा। 19 खुशगवारी से यानी मजे ले लेकर सुकून लेकर खाओ और पियो उन आमाल के बदले में जो तुम करते थे। 20 वो सफ में बिछी हुई मसनदों पर तकिए लगाए बैठे होंगे और बड़ी आंखों वाली हूरों से हम उनके जोड़े बना देंगे, तजवीज कर देंगे। 21 और जो लोग ईमान ले आए और उनकी औलाद ने भी ईमान में उनकी पैरवी की, ये बड़ी अच्छी खुशखबरी है नेक वालदैन और नेक औलाद के लिए, जो अपनी औलादों की अच्छी तरबियत करते हैं उनके लिए क्या खुशखबरी है। जो लोग ईमान लाए और उनकी औलाद ने भी ईमान में उनकी पैरवी की, उनकी औलाद को हम उनसे मिला देंगे। मसलन अगर औलाद जरा कम थे नेक लेकिन कम दर्जे वाले थे, वालदैन ज्यादा नेक थे, तो अल्लाह क्या करेगा बच्चों के दर्जात ऊपर कर देगा बगैर इसके के वालदैन का दर्जा कम कर, ये अपनी तरफ से फजल करेगा और वालदैन के दर्जे पे औलाद को भी, और ये उनके लिए एक एक्स्ट्रा खुशी होगी कि अपने बच्चों के साथ मसलन वहां पर रहेंगे। ये मोमिनों के लिए अल्लाह का एक और वादा है, जिनको औलाद प्यारी है औलाद की मोहब्बत में उनकी तरबियत करें, ऐसे ना बनाए कि बाप बेटे से भाग रहा हो बेटा बाप से भाग रहा हो क्यामत के दिन। उनको हम उनसे मिला देंगे और उन इनके अमल में से हम कुछ भी कम नहीं करेंगे, हर शख्स अपने अमल का गिरवी है, ये कुरान का कायदा है, जो अमल करता है गिरवी रखता है अपने आप। 22 और हम उन्हें फल और गोश्त जो उनका जी चाहे फराहम करेंगे। हम जन्नत की नेमतों का तज़किरा, और जाहिर है कि जो मक्का के माहौल में जो सबसे उनके लिए आइडियल चीज़ें हो सकती थी अल्लाह ने वो बयान किए, और जो कहे कि ये तो मसलन नहीं है तो अल्लाह ने कहा जो तुम चाहोगे सब है, लिहाजा कुरान की इस बात पर कोई एतराज़ नहीं हो सकता, ऐसा ही नेचुरल बात ही है कि जिनसे पहले खिताब हो रहा है उन्हीं की बात होगी। अगर वो धूप वाला गर्मी का माहौल है उनको ये तो नहीं कहा जाएगा कि तुम्हें हम मसलन सन बात करवाएंगे, अगर कुरान नाजिल होता नॉर्थ पोल में किसी जगह पर तो कहा जाता जन्नत में सन बात होगा मसलन, क्योंकि उनको सन बात सूरज में निकल धूप निकले उनके लिए नेमत होती है, तो उस माहौल को मलूज रखा गया। और जो कहे कि फिर हमारे लिए, तो अल्लाह ने कहा जो चाहोगे तुम्हारे लिए मौजूद होगा। 23 वहां वो आपस में जाम फिराते होंगे, ये यतनाजाउन है, अगर आपके साथ ऐसा हुआ हो, ऐसा होता है दोस्तों की महफिल में छीना झपटी होती है खाने पर, मसलन उसके सामने ग्लास पड़ा है अचानक झपट लिया। हम जब हॉस्टल में थे तो बाज़ औक़ात कहते किसी बंदे से कहते थे ये मसलन ये नया लिखा गया, वो पीछे देखता था वो चेंज कर लेते थे उसके साथ, ठीक है मसलन मजाक से, या महफिलों में छीना झपटी है दोस्तों, ये एक अलग लज्जत है, तो अल्लाह ताला उसको भी सामने ला रहे कि वहाँ आपस में इन्होंने कहा जाम फिराते होंगे, लेकिन यह तनाज़ाउन तनाज़ो यानी वही खुशगवार छीना झपटी होगी, लेकिन उस जाम में जो कुछ होगा ना बेहूदगी होगी ना कोई गुनाह की बात होगी। 24 और उनके गिर्द नौ उम्र खिदमत गुजार लड़के उनकी खिदमत के लिए मसलन चल फिर रहे होंगे, ऐसे होंगे गोया के छुपाए हुए मोती थे, आज तक छुपा के रखे गए थे, ऐसी उनकी सूरत होगी। 25 और ये लोग आपस में एक दूसरे की तरफ मुतवज्जे होकर सवाल करेंगे, अब जनती
अपने गुजारे हुए दुनिया में टाइम्स को याद करेंगे, देखिए क्या कहेंगे। कहेंगे पहले भी यदि हम दुनिया में भी अपने घर वालों के बारे में डरते रहते थे, हमने अपने बच्चों को भी तरबियत की, घर में हमने दीनी माहौल बनाने की कोशिश की, आज देखो अल्लाह ने बच्चों को हमारे साथ कर दिया, चूंकि ऊपर तज़किरा हुआ। हम अपने घर वालों के दरमियान यानी उनके बारे में डरते रहते थे अल्लाह से, हमने उन्हें अल्लाह का सरकश नहीं बनाया कि दुनियादार उनको बना दे, हमने ये कोशिश की थी। तो अल्लाह ने हम पर एहसान किया और हमें झुलसा देने वाली हवाओं के अजाब से बचा लिया। बेशक इससे पहले हम उसी को पुकारते थे, वो यकीनन बड़ा नेकी करने वाला और बड़ा रहम करने, अल्लाह की तारीफों पे तारीफें किए जा रहे हैं, और कहेंगे हम दुनिया में भी उसको ऐसे ही पुकारा करते थे, उससे देखो हमारे साथ कितना कितना एहसान किया हमारे साथ। 29, पस ए रसूल आप नसीहत करते जाएं कि आप अपने रब के फजल से न काहिन हैं और न मजनून हैं। जो ये जुमले आपको बोल रहे हैं, काहिन कहते हैं जो हिसाब किताब उल्टे सीधे लगाकर कहते थे, गैब की खबरें दे रहे हैं। रसूलुल्लाह को काहिन भी कहते थे, चूंकि कहते थे ना मेरे पास अल्लाह की तरफ से वही आती है आइंदा की खबरें, कहते थे काहिन नहीं। 31, जो नाम रख सकते थे रसूलुल्लाह के नाम रखे भी। कह दीजिए तुम इंतजार करो, ये तरबुस का लफ्ज है, खास इंतजार होता है कि जिसमें इंतजार करने वाला मुंतजर होता है कि अगली पार्टी के साथ क्या हादसा पेश आए। कह दीजिए इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वालों में से हूं। 32, अब अल्लाह ताला चंद सवालात की शक्ल में बेदार करने की कोशिश कर रहे कि ये लोग क्यों अटधर्मी पर डटे हुए, क्या उनकी अकलें उन्हें ऐसा करने को कहती हैं या ये सरकश लोग हैं, यानी सरकश लोग, क्या ये लोग कहते हैं इसने कुरान को खुद घड़ लिया है, बल्कि ये ईमान नहीं लाते। अल्लाह खुद ही सवाल कर रहे और या कहकर उसका जवाब भी दे रहे, बल्कि मसला ये है। और अगर कहते हैं खुद घड़ लिया है तो फिर बस अगर ये सच्चे हैं तो इस जैसा कलाम बना कर ले, क्यों नहीं बना के लाते। 35, क्या ये लोग बगैर किसी खालिक के पैदा हुए हैं या खुद अपने खालिक, किसने बनाया इनको, पूछो इनसे। 36, या इन्होंने आसमान और जमीन को पैदा किया है, बल्कि ये यकीन नहीं रखते, ये शकी मिजाज हट धर्म मिजाज लोग हैं। देखिए एक होता है नॉर्मल शक, एक होता है बीमारी शक की, कि ये बीमारी हट धर्मी वाली, जो चीज मानने का दिल नहीं कर रहा उसमें ढूंढ ढूंढ के शक करो और लोगों को शक में डालो, बल्कि ये यकीन नहीं रखते। 37, क्या इनके पास आपके रब के खजाने हैं या उन पर इन लोगों का तसल्लुत कायम है, यानी तेरे रब का ये निजाम उस पर इनका तसल्लुत है ये चलाते हैं, या इन तेरे रब के खजाने इनके पास है। 38, या इनके पास कोई सीढ़ी है जिसके जरिए ये सुनते हैं, यानी ऊपर मलकूत की बातें सुनते हैं, अगर ऐसा है तो इनका सुनने वाला कोई वाज़े दलील पेश करे। ये सारे ऐसे बेबुनियाद बातें कर रहे हैं, अल्लाह ताला मसलन मैं अर्ज करता हूँ घर तक पहुंचा रहे हैं कि कहाँ से ये बातें ला रहे हो, कौन तुम्हें बता रहा है, आसमानों में तुम्हारी दस्तरस, अल्लाह की रहमत के खजानों के तुम मालिक हो, इस निजाम पर तुम्हारा तसल्लुत है। 39, क्या अल्लाह के लिए बेटियां और तुम्हारे लिए बेटे, यानी उनकी सारी बेहुदा बातों को अल्लाह ने एक जगह जमा कर दिया, क्या अल्लाह के लिए बेटियां और तुम्हारे लिए बेटे। 40, क्या आप उनसे अजर मांगते हैं कि उन पर तावान का बोझ पड़ रहा है, ऐ रसूल आप उनसे अजर मांग रहे कि उन पर तावान का बोझ पड़ रहा है। 41, या इनके पास गैब का इल्म है और वो उस गैब के इल्म से लिख रहे और वहां से पढ़ के फिर आपको बता रहे गलत बातें, क्या ये लोग, 42, या क्या ये लोग फरेब देना चाहते हैं, कुफार तो खुद फरेब का शिकार है, किसी को क्या फरेब देगा, अल्लाह को कौन फरेब देगा। 43, या उनका अल्लाह के सिवा कोई और माबूद है, अल्लाह उस शिर्क से पाक है जो ये लोग कर रहे, कोई और माबूद है वो अल्लाह का मुकाबला करके इनको छुड़ा लेगा, अल्लाह पाक है उस शिर्क से जो ये करते हैं। 44, और अगर ये लोग आसमान से कोई टुकड़ा गिरता देख लें तो कहेंगे ये तो संगीन बादल है, बारिश आ रही है हमारे लिए, इतने बेशऊर है इनको पता ही नहीं चलेगा, जैसे कौम आद के साथ हुआ था, उन्होंने कहा बारिश आ रही है, तबाह हो गए। 45,
तो ऐ रसूल आप उन्हें उनके हाल पर छोड़ दीजिए यहाँ तक कि ये अपना वो दिन देख लें जिसमें ये बेहोश होकर रह जाएंगे, होश खत्म हो जाएंगे इनके। 46, उस दिन न उनकी कोई इनकी कोई चाल किसी काम आएगी और न उनकी न उनकी कोई मदद ही की जाएगी। 47, और जालिमों के लिए इसके अलावा भी और भी अजाब है लेकिन इनमें से अक्सर नहीं जानते। क्या मतलब, यानी दुनिया में भी अजाब है और अजाब भी इनके लिए है, या मुराद ये कि ये अजाब जिसका जिक्र हो रहा है जब वो दिन आएगा तो ये हालत होगी और आगे और अजाब भी इनके लिए है लेकिन अक्सर नहीं जानते। 48, और आप अपने रब के हुक्म के लिए सब्र कीजिए, इनके बारे में खुदा अपना हुक्म सादिर फरमाए, यकीनन आप हमारी नजरों के सामने हम देख रहे हैं, और जब आप उठें तो अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करें, और रात के बाद हिस्सों में और सितारों के गुरूब होने के बाद भी अपने रब की तस्बीह करें। आज हम यहीं पर तमाम करते हैं इंशाल्लाह। अभी हम इसके बाद थोड़ा मशवरा करेंगे कि या तो यहाँ से हम कल शुरू करें जहाँ से हमने छोड़ा है, या ये कि आज रात को 8:30 से वही 9:15 तक का जो दर्स पहले नजुल बलागा का होता था उसको हम उस 45 मिनट में इसको आगे लेके चलें और जहाँ तक पहुँच जाए उससे आगे कल दोबारा इस टाइम पर हम आगे लेके चलें। अभी हम मशवरा कर लेंगे इंशाल्लाह, आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दिया जाएगा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।